इधर इधर। हेलो। हाँ? अरे लगा ना चौका। आउट हो जा प्लीज यार। चुप रहे। आउट? यार तू छक्का मार और जिता दे मुझे चमचमाती कार। My 11 Circle presents जीतो धन धना धन कॉन्टेस्ट। टाटा IPL मैच देखो और ओवर के बाद आसान सवालों के जवाब दो और जीतो कार, बाइक, स्मार्ट टीवी और बहुत कुछ। जीतो धन धना धन। Only on Jio Cinema. Welcome to Cool Stylish Fans Match Center Live. Get ready for unique perspectives. A fresh way to read the game. It's not just analysis. It's the cool new way of talking cricket. Cool Stylish Fans Match Center Live. Only on Jio Cinema. Cool Stylish Fans Match Center Live on Jio Cinema is co-presented by Cool Stylish Fans Above All and L&T Finance in association with Google Pay, Fabricare by D-Decor and Dulux. Let's Color. सीएस स्ट्रेटेजिक टाइम आउट अब समाप्त हो गया है। स्थिति थोड़ी बहुत नाजुक है यहाँ पर एसआरएच की, क्योंकि पावर प्ले में उन्होंने 3 विकेट गंवा दिए। यहाँ पर एक प्रकार का रिजरक्शन शुरू हो रहा है एसआरएच का। 9 ओवर के बाद 61 पर 3 नीतीश रेड्डी और राहुल त्रिपाठी। राहुल के पास तो बहुत ज़्यादा अनुभव है, ये अलग बात है कि इस सीज़न ये पहली पारी वो खेलने के लिए आज उतरे हैं मैदान में। इम्पैक्ट प्लेयर कमिंस की भी सोच यही होगी कि कुछ और आगे बढ़ाया जाए इस पारी को। पर पहला झटका हर्षदीप सिंह ने दिया था, पर शिखर धवन ने एक क्या कैच पकड़ा है। बहुत कठिन होता है साइडवेज भाग के कैच पकड़ना। उसके बाद एक और विकेट लिया था हर्षदीप ने चतुराई के साथ। फिर ये अभिषेक शर्मा का विकेट सैम करन ने लिया। सुशांत सिंह ने अच्छा कैच पकड़ा, तो पकड़ मजबूत है यहाँ पर पंजाब किंग्स की। हर्षल पटेल चलते हैं सीधा ब्रैड हैडन के पास। So 61 for 3, we have the pleasure of Brad Haddin, the assistant coach for Punjab Kings. Brad, thanks for making the time for us. How would you assess your season so far? A win in the first match, a win in the last game? Yeah, I think if you look at all our 4 games, we've been in every contest. We've been lucky enough to win 2. And the 2 we lost, the pleasing thing about us, we had opportunities to win. So tonight we've started well, we showed great intent, but the most pleasing thing is we've been in every contest. I'm sure you'll be pleased with that bowling effort in the first 6 overs, something that you haven't really done consistently, and showing wicket-taking ability as well. Yeah, I think the one thing, we've got a bowling group that complements each other. And tonight we've tried a few different things. Rabada got the first over, he showed great intent there. Ash was outstanding, as he always is with the new ball. But the one thing we had the opportunity to do tonight with this surface, we tried a few different things. Brad Deepia, what was the thought process behind giving Rabada the first over? He's the best bowler. We wanted him to bowl the first over, show some real intent and hit the wicket hard to Travis Head and Abhishek. The one thing they've done really well, they've dominated the power play, and how they've done that is they've put their presence on the game. So we just challenged Rabada to go out there and make life uncomfortable for the batters in the first 2 overs. In your last 2 games against LSG and GT, in this middle phase with the ball, you conceded 10.4, 9.1, and that last 5 overs, those have been problematic for your bowlers. What's been the advice to them? Yeah, they've been problematic for most teams. If you have a look at all around the tournament, there's been a lot of big scores. With the impact player, it allows teams to play the 8 batters. So we've seen a lot higher scores throughout the tournament. It hasn't just been us. It's been everyone around the tournament. Yeah, and the odd cricket so far, it's been exceptional. Been great to watch. Is that a great focus area for you as assistant coach? Yeah, the one thing we've tried to say to the players, oh, and we got a review here. Oh, you're sorry still about contemplating that. It. You can go ahead, Brad. Oh, they've gone upstairs. The one thing. We have a play review for caught behind. Original decision is not out. I've checked the bowler's feet and it's a fair delivery. Ball is close to the bat. Can we go to ultra-reg, please, when ready? Yeah, ultra-reg coming up.
plate through, please. Thank you. Yeah, freeze it there. There's a clear spike. The ball's next to the bat. Nikhil, get you to reverse your decision to out. Stand by. You're on screen. Signal now. Decision to reverse karna hoga. Aur ye wicket gira hai Rahul Tripathi ka. 11 run banakar wapas 64 par 4. Welcome to Extra Winnings. Sixer lagane ka maza hi kuch aur hai. Oye, tune kab lagaya? Abhi? Ludo mein. आप भी लगाओ zoopy.com से ऐप डाउनलोड करो खेलो लूडो और जीतो लाखों तक कैश आपको लगा सिर्फ आप ही चैंपियन और इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है जिम्मेदारी से खेलें इट इज ओनली पनीर लबाबदार आधे घंटे में क्यों नहीं निकलेगा दादा सवाल आधे घंटे का नहीं क्वालिटी का है दादू भाई टेन पार्ले टॉप चटकींस एंड कच्चा मैंगो बाइट बेहतरीन टेस्ट टॉप क्वालिटी वाह सवाल क्वालिटी का तो जवाब पार्ले नाम तो सुना ही होगा टाटा आईपीएल में देखिए राजस्थान रॉयल्स वर्सेस गुजरात टाइटंस कल शाम 6:30 हेनरिक क्लासन और बहुत कुछ निर्भर करता है इस खिलाड़ी के ऊपर क्यों ये है रियल सन सनराइजर्स के हेनरिक क्लासन हर्षद पटेल को भी एक विकेट मिल गया है और जिस तरह की गेंदबाजी हुई है जिस लय जो प्राप्त किया आज हर्षद पटेल ने उसका फायदा इस वजह से भी मिल रहा है ना नन्नू और जाट के थ्रोपवुड विकेट जो है वो डबल पेस्ट है ये बाहरी किनारा लगा था कीपर ने कहा कि मुझे सुनाई दिया नहीं अब आगे देखना बहुत जरूरी है कि क्या होता है यहां से इसके बाद सैम करन भाग के ये देखिए आगे उन्होंने कहा कि मैंने सुन लिया आप ले लीजिए और शिखर धवन को अंत में कन्विंस कर दिया और ये दूसरी बार हो गया विकेट कीपर पहले ट्रेविस हेड और इसके बाद राहुल त्रिपाठी अगर वो नहीं भागते सैम करन तो शायद बचे रहते 10 ओवर 66 पे 4 नई जनरेशन ना मैच में ट्रिपल सेंचुरी मारती है और आफ्टर मैच टाइल मारती है हर जनरेशन का अलग है अंदाज लेकिन सबके अनोखे स्वाद का एक है कमला पसंद अनोखा स्वाद गेंद को धीरे ढाला तो वहाँ समय मिला बैट्समैन को शॉट खेलने के लिए क्योंकि धीरे डालते नहीं है हरप्रीत बराद तो अपनी ताकत आपको उसके ऊपर रहना चाहिए वेरिएशन अच्छी चीज़ है बट इतनी भी नहीं करनी चाहिए कि सडनली बल्लेबाज एक अच्छी फॉर्म में आ जाए पहले चौका और फिर छक्का जो ताकत है उस पर रहना चाहिए ज़्यादा एक्सपेरिमेंट क्योंकि वो वेट ही कर रहे हैं बल्लेबाज कि कब आप छोटा गेंद फेंके कब स्टंप्स के बाहर फेंके पहला कट और फिर इस बार छोटी गेंद पे बड़ा छक्का यहाँ कभी कभी हरप्रीत बराड़ जब गेंद को घुमाने की या वेरिएशंस की तरफ जाते हैं तो पाजी फिर मुश्किलें आती हैं इनको और बल्लेबाज के लिए वहाँ आसान हो जाता है ना और बहुत मतलब मजा आया देख के क्योंकि स्पिन को काफी लोग नहीं खेलते बैकफुट से हमेशा आगे से ही खेलने की कोशिश करते हैं ये आए हैं इस टीम के असली दिग्गज 152 पे का स्ट्राइक रेट है इनका 170 मैचेस खेले हैं ये रुपे मैच डे ड्रॉप अब लाइव है रुपे क्रेडिट कार्ड यूजर्स अपने फोन पर एक्सक्लूसिव डील पाई आपके पास सिर्फ 24 घंटे का वक्त है हेनरिक क्लासन जो बैकफुट पे खेलते हैं और सीधा शॉट भी लगाते हैं
यही विशेषता है इस खिलाड़ी की, मोस्ट इम्प्रूव्ड ओवरसीज बैटर इस समय हेनरिक क्लासन, चाहे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट हो या फिर फ्रेंचाइजी क्रिकेट हो। ये देखिए इस बार बल्ला घुमाया, कनेक्शन उतना अच्छा हुआ नहीं है, ओ कोशिश की थी सैम करन ने, प्रयास पूरा था, प्रयत्न किया था, पर इस बार चूक हो गई। 11 समाप्त 81 पर 4। कम को तुम आना बोलो, गो को तुम जाना बोलो, केला को बनाना बोलो, सॉन्ग को तुम गाना बोलो, मम्मी का जो फादर है उसे तुम नाना बोलो, बिंदास बोलो। बाबा सोने दे यार, कल मैच। Risk equals low returns? Not always. Trade in. रविंद्र कुमार का कमेंट है, कहते हैं गोल गत्तम लकड़ पट्टम दे दनादन प्रतियोगिता कहते हैं, बस मतलब एक है, एक यही नाम है जो कि सबको पता है। यही दरअसल क्रिकेट का अनुवाद किसी ने ये किया था, लेकिन आप भी अपने समझ से अनुवाद कीजिए। अगला बॉल ऑफ स्टंप के बाहर गाइड किया थर्ड बैट की तरफ, सिंगल मिलता हुआ 81 पर 82 पर 4। और आसिम देखिए ये बात तो है कि गोल गट्टम लकड़ पट्टम दे दनादन प्रतियोगिता कहते हैं, ये बात तो ठीक है, ये बड़ी प्रचलित सी एक क्रिकेट को लेकर के हिंदी का अनुवाद लोग कहते हैं, बट असल में ये कोई मतलब ऐसा जेन्युइन मतलब किसी उस मुझे नहीं लगता कि मतलब इसको ये कहा जाना चाहिए गोल गट्टम लकड़ पकड़म, ये क्या क्या मतलब क्रिकेट इतना बढ़िया लगता है, इसको यार कोई शब्दावली तो निकालनी पड़ेगी। शब्दावली तो निकालनी पड़ेगी, अपन लोगों की मेहनत करनी पड़ेगी यार, मतलब अपन ठीक ठाक हिंदी बोल लेते हैं, मतलब ठीक ठाक ही है कुछ तो निकालना पड़ेगा क्रिकेट के लिए अच्छा सा, जो कि इतना लंबा ना हो, मतलब गोल गट्टम लकड़ पट्टम करके बांस ही बना दिया इसको एकदम लंबा सा। बिल्कुल, जहां से दनादन प्रतियोगिता आती है वहां से समझ में आता है, बाकी कुछ समझ में नहीं आता है। और ऐसे ही ना रेलवे की भी व्याख्या लोग करते हैं, अगला बॉल लॉन साइड में खेलकर तेजी से एक रन भाग कर पूरा किया, हाँ लेकिन वो बड़ा प्यारा लगता है लोहपत गामिनी, वहाँ तक तो ठीक है, फिर स्टेशन को आवक जावक सूचक खंबा, मतलब ये थोड़ा अजीब सा लगता है। 83 4 विकेटों के नुकसान पर 12वां ओवर चल रहा है। बिल्कुल, और क्योंकि हिंदी बहुत ही प्यारी लैंग्वेज है, बहुत ही खूबसूरत भाषा है, जबान है, उस पर बातचीत जारी रहेगी। इधर एक मैं तो स्टॉक्स में इन्वेस्ट करूंगी। क्या शिखा, किट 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 बल्ले से गेंद हवा में और गेंद मिड विकेट बाउंड्री के बाहर 6 रन। व्हाट अ हिट, छोटी गेंद कराई रबाडा ने और रबाडा का पेस भाग गया नीतीश रेड्डी को और रेड्डी ने इस गेंद को उछाल दिया 6 रन के लिए। हैदराबाद 89 अब 4 विकेट के नुकसान पर, रेड्डी पहुंचे 32 की रन संख्या पर। तो हिंदी के बारे में बात कर रहा था, हिंदी बड़ी खूबसूरत जबान है और ऐसे में मुझे लगता है कि बहुत सारे ऐसे इंग्लिश वर्ड्स के ट्रांसलेशन जिसका जो अनुवाद है वो बहुत लंबा कर दिया गया है, जैसे क्रिकेट का ही बहुत लंबा हो गया, इसको कुछ छोटा आविष्कार इसका करना पड़ेगा।
अब देखते हैं कि इसमें कब तक कामयाब होते हैं। बहरहाल इस ओवर के आखिरी बॉल के साथ तैयार है रबाडा। दाहिने हाथ से ओवर द विकेट ये गेंद, अंतिम गेंद, और इस गेंद को नीतीश कुमार रेड्डी ने खेल दिया एक रन के लिए, जब तक कि इस गेंद को फील्ड किया जाएगा विकेट कीपर के द्वारा अपनी दाहिनी तरफ जाकर। और एक रन के साथ नीतीश रेड्डी पहुंचे 33 पर 12 ओवर के बाद। हैदराबाद 90, 4 विकेट के नुकसान पर। हैदराबाद की तरफ से अब थोड़ा एक्सेलरेशन देने की कोशिश हो रही है, थोड़ा गति बढ़ाने की कोशिश हो रही है, जो कि ज़रूरी भी है। बहुत धीमा रनों की गति लेकर हैदराबाद चल रही थी, और ऐसे में पिछले दो ओवर्स जो आए हैं 24 रन इन पिछले दो ओवर्स में लगा लिए हैं बल्लेबाजों ने। अर्जुन सिंह कहते हैं मुझे लगता है BCCI ने ये T20 वर्ल्ड कप की तैयारी के लिए ऐसी पिच बनाई है, सुना है वहाँ पर स्लो विकटें मिलेंगी। बिल्कुल सुना है जो आपने ना, सही सुना है, स्लो पिचेस मिलेंगी 90 पर 4। ये अलग बात है कि न्यूयॉर्क में जो पिच बन रही है वो पिच कैसी बन रही है, क्योंकि पूरा मैदान पिच सब कुछ तैयार किया जा रहा है। अजय तिवारी जी हैं, इससे पहले अगला बॉल इस ओवर की शुरुआत, और गेंद बाउंड्री के बाहर, 6 रन, उड़ती हुई गेंद गई है। रेड्डी ने एक बार फिर से उसी दिशा में स्क्वायर लेग और लॉन्ग लेग के इलाके में गेंद को खेला, गेंद बाउंड्री के बाहर, 6 रन। फेवरेट इलाका रेड्डी का बनता जा रहा है, तीसरा छक्का आज के दिन इस क्षेत्र में, इस इलाके में, इस एरिया में लगाया है नीतीश कुमार रेड्डी ने हैदराबाद के लिए बढ़िया बैटिंग करते हुए। अजय तिवारी कहते हैं लंब दंड, गोल पिंड, धड़ पकड़ प्रतियोगिता, कमेंट भेज रहे हैं, पढ़ो, क्रिकेट को हिंदी में कहते हैं जो मैंने लिखा है। बहुत अजीब मामला है भाई साहब। अजय तिवारी जी, आसिम ने इस चीज को बहुत सफाई के साथ पढ़ लिया, मैं आसिम को बधाई देता हूँ, है ना, कि भाई इसमें जबान फिसल सकती थी, वो गलती हो रही थी। अगर थोड़ी भी जबान लपलपाती तो समझ जाइए क्या हो जाता। लंब दंड गोल पिंड, इसको अगर थोड़ा भी इधर उधर कर देते तो न जाने कौन सा अनर्थ हो जाता। फिर हम कहते हे प्रभु, हाँ हे हरि राम कृष्ण, हे जगन्नाथ, ये क्या हम बोल गए, ये क्या हुई। अरे भैया, बड़े बड़े इस वक्त क्रिकेट को लेकर कमेंट्स आ रहे हैं, बहुत स्वागत है आपका, और बड़ा मज़ा भी आ रहा है। कम से कम आप अपनी भाषा को आजमा तो रहे हैं, और जो आपने सुना है वो आप बता रहे हैं। ओवर की अगली गेंद, बढ़िया गेंद, इस गेंद पर बल्लेबाज ने कवर्स में खेला, क्लासन ने कोई रन नहीं मिलेगा। 13वां ओवर, 97, 4 विकेटों के नुकसान पर। इधर हैदराबाद की भी रफ्तार थोड़ी सी बढ़ गई है, ये तीसरा ओवर लगातार है जिसमें बाउंड्री आई है, और इस ओवर से 7 रन पहली 3 गेंदों पर आ चुके हैं, 3 गेंदें बची हुई हैं, 97 पर 4। 13वां ओवर चल रहा है, स्ट्राइक पर है हेनरिक क्लासन। ओवर की चौथी गेंद, क्लासन ने इस गेंद को खेला, गेंद बाउंड्री की तरफ जा रही है, फील्डर है, और फील्डर ने दौड़कर गेंद को रोक लिया। पहला रन तेजी से और दूसरा रन भी आखिर में आराम से मुकम्मल कर लिया, जब तक स्वीपर से सिकंदर रजा गेंद को थ्रो करते। 99 हैदराबाद, 4 विकेटों के नुकसान पर। मोहाली के इस मैदान पर क्या हैदराबाद अभी भी 125 रन बोर्ड पर लगा सकता है? ये धीमी पिच है और हैदराबाद के बल्लेबाजों को बड़ी मुश्किल रही है, विकेटें भी 4 चली गई हैं, और ऐसे में क्लासन क्या जिम्मेदारी वाली पारी या अटैकिंग पारी खेलेंगे? अगला बॉल क्लासन ने खेल दिया गैप में, एक रन मिलता हुआ 100 रन पूरे होते हुए हैदराबाद के ऑफ स्टंप के काफी बाहर यह गेंद थी, स्वीपर तक गेंद पहुंची, सिकंदर ने गेंद को फील्ड किया। 12.5 ओवर यानी के 77 गेंदों में 100 रन हैदराबाद के। क्लासन 9 पर, 40 पर नीतीश कुमार रेड्डी, 27 गेंदों में अच्छी पारी खेल दी है रेड्डी ने। इन परिस्थितियों में जिस तरह से उन्होंने रुककर बैटिंग की है और अटैक किया है, आज हैदराबाद के लिए सबसे बढ़िया बल्लेबाजी उन्हीं की साबित हो रही है। अगला बॉल एक बार फिर से बढ़िया गेंदबाजी, धीमी रफ्तार, ओवर समाप्त होता हुआ इस डॉट डिलीवरी के साथ, और 13 ओवर्स के बाद स्कोर 100, 4 विकेटों के नुकसान पर। कमेंट में हमें ब्रिजलाल जी कहते हैं स्टंप आउट, बोल्ड आउट कुल कितने प्रकार से हो सकते हैं बताइए सर। मेरे दोस्त अरमान ने कहा है कि उनका नाम क्यों नहीं लिया जा रहा, तो अरमान का नाम ले लिया गया है। स्टंप आउट, बोल्ड आउट कितने प्रकार के होते हैं, आउट कितने प्रकार के होते हैं? तो कैच होता है, LBW होता है, और कैच में बहुत तरह के कैच होते हैं,
कॉट एंड बोल्ड होता है गेंदबाज के हाथों, कॉट बिहाइंड होता है विकेट कीपर के हाथों, फील्डर के हाथों कैच होता है, ठीक है, और ये अंपायर के हाथों कैच नहीं, सेटिंग होती थी पहले, होती थी सेटिंग, अब नहीं होती है। रहमान जी हैं, रहमान मुत्तक तोड़ी जी। अच्छा, ये हमें केरल से सुनते हैं। ईद मुबारक हो, केरल में ईद का चांद दिखाई दिया है, यहाँ पर कल ईद उल फितर मनाई जाएगी, आपको बहुत मुबारक हो। हमेशा एक दिन पहले, क्योंकि इक्वेटर पे आप जहाँ पर सिचुएटेड हैं, वो अरब वाले देशों में जहाँ चांद होता है उसी तरह चांद होता है। फिलहाल यहाँ पहली गेंद पर विकेट, चांद डूब गया, क्लास रन आउट हो गए, लॉन्ग ऑफ पर धर लिए गए सस्ते में, और पंजाब इस मुकाबले में जोश के साथ वापसी कर चुका है। सबसे बड़े बड़े तीरों को मारते, सबसे बड़े बड़े शिकार आज पंजाब के इन गेंदबाजों ने कर लिए हैं, और आज पहली बार हर्षल पटेल की गेंदबाजी बोल रही है, डंका बजा रही है। 2.1 ओवर, 6 रन और 2 विकेटें, और हेनरी क्लासन हैदराबाद के 100 रनों के स्कोर पर अपनी विकेट गंवा चुके हैं। हैदराबाद 100 पर 5, 13.1 ओवर के बाद। फिलहाल कमेंट में दिल्ली केसी हैं, कह रहे हैं कि सर जी क्या मिठास आपके लबु लहजे में, अब T20 विश्व कप नज़दीक आ रहा है, कोहली साहब शर्मा जी फॉर्म में हैं, गिल सूर्या पंत खेलेंगे तो विजेता भारत ही मात्र बनेगा। बिल्कुल जी, भारत के विजेता बनने के पूरे चांसेस हैं, और आज का दिन इकबाल को भी इस बात का अंदाज़ा होगा, हालांकि इकबाल तो आज ऑफ पर थे, कि ऋषभ पंत के नाम को लेकर आज पूरे दिन बड़ी चर्चा हुई है। कई जगहों से खबर आ रही है कि वो डायरेक्ट वर्ल्ड कप की टीम में शामिल होंगे, कई कोनों से उनको का क्रिटिसिज्म हो रहा है कि दूसरे खिलाड़ियों के साथ ये गलत होगा, क्योंकि उस टच में नज़र आ नहीं रहे हैं ऋषभ पंत, और ये एक इमोशनल सिलेक्शन से ज़्यादा कुछ होगा नहीं। जी हाँ बिल्कुल, इधर कमेंट है गुड्डू का, और गुड्डू कहते हैं पानी में पत्थर मत मारो क्योंकि उसे भी कोई पीता है, भैया आप इतनी उदास मत रहो क्योंकि आपका चैनल देखकर हम सब जीता है। ओ मैन, क्या बात कर दिया मैन, गुड्डू कुमार जी, गुड्डू कुमार को पुरस्कृत किया जाता है और हमारे विजेता बनते हैं गुड्डू कुमार। गुड्डू भाई आज के विजेता है आप, 500 डॉलर। ये राजू सीमेंट वाले की तरफ, राजू सीमेंट वाले की तरफ से आपके पड़ोसी। हाँ जी हाँ, सीमेंट बोरी बेचने वाले, उन्होंने आपके यहाँ पहुँचाने हैं 500 रुपये। बहुत बहुत धन्यवाद गुड्डू भाई, बहुत शुक्रिया आपका इस मोहब्बत के लिए। आपने जो ट्राई किया, जो शेर लिखा, वो बात में दम तो है, मतलब मज़ा आया। और जी बिल्कुल, के एम पंक का कमेंट आया है, हमारे बहुत खास मित्र हैं, और उनका ये कमेंट आया है कि इकबाल भाई पहुँच गए। जी हाँ बिल्कुल पहुँच गए, और मैं जब घर गया तो, क्योंकि हमारे घर के पास से ही के एम पंक साहब हैं, आप लोग जानते होंगे के एम पंक चैनल है यूट्यूब पर, आप लोग जाते भी होंगे और जाइएगा, प्रेम भी दीजिएगा उनको भी। तो मैं गया तो भाई से बात हुई, और हमने मुलाकात का बड़ा प्रयास भी किया, बट अनफॉर्चुनेटली वो भी बिजी थे और हम भी थोड़ा सा, क्योंकि जल्दी लौटना था तो मुलाकात नहीं हो पाई, बट अगले दौरे में। इस बीच अगली गेंद, और इस बार उस गेंद को खेल दिया ऑफसाइड में, गेंद जाती हुई पॉइंट बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन के लिए। अब्दुल समद आते ही उन्होंने चौका जड़ दिया, और इस चौके के साथ हैदराबाद 106, 5 विकेट के नुकसान पर। शानदार बल्लेबाजी का मौका यहां पर मिलता हुआ, और उस मौके को फायदे में आज तब्दील करना होगा अब्दुल समद को, क्योंकि काफी ओवर्स बचे हुए हैं। मुझे तो लगा था कि आप गाना गाएंगे कल रात हो गई मुलाकात हो गई। मैं के एम पंक साहब से मैंने बड़ी जिद की, मैंने बोला उनको कि भाई आ जाओ यार, अभी नई नई गाड़ी ली है भाई ने, तो हमने कहा कि भाई साहब गाड़ी के हमें भी थोड़े 2-4 चक्कर लगवा दीजिए। इस बीच अगली गेंद, और इस बार इस गेंद को खेल दिया ऑन साइड में, और गेंद जाती हुई मिड विकेट बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन। बेहतरीन 2 बाउंड्रीज अब्दुल समद के बल्ले से, 110 हैदराबाद 5 विकेट के नुकसान पर। 9 पर अब्दुल समद यहां पर पहुंचते हुए तो चौकों की मदद से, बट कोई नहीं, केएम पंक तो हमारे पड़ोस में ही है, तो जब जाएंगे शर्तिया तौर पर मुलाकात होगी। मैं गया था मिलने के लिए, जब पहली बार गया था तो मैं उनके घर गया था मिलने के लिए। इस बीच अगली गेंद, और इस बार ये गेंद बहुत ज्यादा बाहर,
ऑफ स्टंप की और पटकी हुई भी थी, व्हाइट बॉल का इशारा अंपायर का, और ऐसे में एक अतिरिक्त रन हैदराबाद को मिलता हुआ, हैदराबाद 111 पांच विकेट के नुकसान पर। 14वां ओवर पारी का चल रहा है और इस वक्त हर्षल पटेल गेंदबाजी कर रहे हैं, तीसरा ओवर अपना डालते हुए 17 रन दिए हैं, दो सफलताएं हासिल की हैं हर्षल पटेल ने। इस ओवर के अंतिम गेंद के साथ तैयार हर्षल पटेल, दाहिने हाथ से ओवर द विकेट ये गेंद, और इस बार इस गेंद को खेला जरूर लेकिन गेंद सीधे बल्ले पर टकराने के बाद बॉलर की दिशा में पहुंची, रन बनाने का कोई मौका नहीं। 14 ओवर के बाद हैदराबाद 111 for 5, नीतीश कुमार रेड्डी इज ऑन 41 एंड अब्दुल समद इज बैटिंग ऑन 9। आप तमाम साथियों का बहुत बहुत स्वागत है इकबाल स्पोर्ट्स पर। साथियों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपको करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और जो घंटी है बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस कर लेना है ताकि आपको आने वाले मुकाबलों की कॉमेंट्री के लिए नोटिफिकेशन के जरिए सूचना मिलती रहे। 5,000 लाइक्स होने वाले हैं मित्रों, अभी 6 ओवर और बाकी हैं, तो आप उनको 7,000 कम से कम इस इनिंग्स के खत्म होते होते 7,000 लाइक्स तक पहुंचना है, तो जिन साथियों ने नहीं लाइक किया है वो फटाफट से लाइक कर दें। 2 मिनट में क्या मिलता है? 2 मिनट में किश्त पे इंस्टेंट पर्सनल लोन मिलता है। किश्त पे इंस्टेंट पर्सनल लोन, डिजिटल केवाईसी एंड फ्लेक्सिबल टेन्योर। तीन ओवर्स के बाद 32 गेंदों में 51 रन, रेड्डी ने आज बढ़िया बल्लेबाजी की है। हैदराबाद के बड़े मशहूर बल्लेबाजों की नाकामी के चलते इस खिलाड़ी ने अपनी भूमिका निभाई है और अपना टैलेंट भी दिखाया है। 91 मीटर का छक्का अभी अभी लगाया है रेड्डी ने। 15वां ओवर चल रहा है, आप तमाम साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कॉमेंट भी कर रहे हैं और आपका बहुत शुक्रिया। फिलहाल अगली गेंद, एक बार फिर से गेंद को उड़ाया रेड्डी ने, एक टप्पे के बाद गेंद बाउंड्री के बाहर, मिड विकेट इलाके में 4 रन। कैच कोशिश की थी शशांक ने, डाइव लगाई शशांक ने और कैच हाथों में आकर छिटक गया और गेंद टहलती हुई बाउंड्री के बाहर 4 रनों के लिए। हैदराबाद का स्कोर 125 पांच विकेटों के नुकसान पर। महंगा ओवर, 3 गेंदों में 14 रन, ये 15वां ओवर है। हैदराबाद ने अपने मोमेंटम में इंक्रीज कर लिया है, गति पकड़ ली है और ये गति ये तेजी हैदराबाद को कहां ले जाएगी। ओवर की 5वीं गेंद और इस बार इस गेंद को उड़ाया, गेंद हवा में और बाउंड्री के बाहर 6 रन। रेड्डी रेडी हैं और इस वक्त डिलीवर कर रहे हैं बेहतरीन बल्लेबाजी। एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से गेंद बाउंड्री के बाहर 6 रन। व्हाट एन ओवर, गेम चेंजिंग ओवर, इनिंग चेंजिंग ओवर, मैच डिफाइनिंग ओवर। हैदराबाद 131 for 5। नीतीश कुमार रेड्डी ने हरप्रीत बरार के पैरों के नीचे से जमीन खसका दी है। 20-21 रन मार दिए आखिरी गेंद पर। सिंगल के लिए भागे, दूसरे के लिए पलटना चाहते हैं बल्लेबाज और दूसरा रन भी दौड़कर पूरा कर लिया। बढ़िया बेहतरीन और बेहद शानदार ओवर। इस मुकाबले में हैदराबाद की किस्मत और उनकी सोच और उनकी समझ बदलने वाला ओवर। 22 रन इस ओवर से 15 ओवर्स के बाद 133 पांच विकेटों के नुकसान पर। हरप्रीत बराड़ ने 4 ओवर में 48 दे दिए। डॉक्टर साहब खिलाड़ी 555 डॉक्टर यो आ गए हैं, बहुत शुक्रिया जी, आपके कमेंट आते हैं, उम्दा कमेंट्री का कमेंट है, शुक्रिया डॉक्टर साहब। राजू अवस्थी, अर्जुन राजपूत, नैना तिरदिया, शफिन डोडिया, राहुल गोरखा फिटनेस इटली से हमें सुन रहे हैं, राजू अवस्थी, अर्पित शिव हरे, सुधीर द्विवेदी। 15 ओवर 133 रन 5 विकेटों के नुकसान पर ब्रिजलाल हमारे साथ हैं और कहते हैं अरमान हमारा
दोहिता है, इसलिए आम के आम गुठलियों के दाम वाली बात हो गई है। हमारे परिवार और अरमान के परिवार के सदस्यों को जोड़ा जाए तो वो संख्या 25 के पार जा रही है, आगे मल्टीप्लाई हो जाएगी सब्सक्राइब की। अरे बिजराल भाई, आप तमाम साथी 25 के 250 लोग हों, सब सब्सक्राइब करें। फिलहाल अगले ओवर की शुरुआत, पहली गेंद, गेंद हवा में और गेंद फील्डर से दूर, एक रन, समद ने गेंद को हिट किया था, ऊंची उड़ान गेंद ने भरी लेकिन फील्डर से दूर 30 गज के दायरे के अंदर, एक रन भाग कर पूरा किया कोशिश की धवन ने लेकिन गेंद उनके हाथों से दूर रही, धीमी रफ्तार की बॉल थी, फुल पिच गेंद, समद उड़ाना चाहते थे छक्का लेकिन गेंद उनके बल्ले से टकरा कर खड़ी हो गई, हालांकि फील्डर से दूर और सिर्फ एक रन। 16वें ओवर की गेंदबाजी, दूसरा बॉल लेकर सामना करेंगे रेड्डी, रेड्डी स्ट्राइक पर, पटेल की अगेन, ऑन साइड में खेल दिया, सिंगल मिल जाएगा हर्षल पटेल की इस गेंद पर, रेड्डी पहुंचे 64 पर, हैदराबाद 135, 5 विकेटों के नुकसान पर। हर्षल पटेल बढ़िया गेंदबाजी आज के दिन, 3.2 ओवर, 19 रन, 2 विकेटें, लेकिन उनको पता है कि रेड्डी और समद दोनों इस वक्त बल्ला भाज बल्लेबाजी कर रहे हैं और ऐसे में गेंद अगर लपेटे में आई तो गेंद बाउंड्री के बाहर जाएगी। ओवर की तीसरी गेंद, समद स्ट्राइक पर, मजबूत कदकाठी के खिलाड़ी हैं समद, सामने हर्षल पटेल, ओवर द विकेट चले, इस गेंद को प्लेस कर दिया गैप में, गेंद पहला रन तेजी से, दूसरे के लिए पलटे बल्लेबाज समद, मिड विकेट पर जब तक गेंद को फील किया जाता, 2 रन भाग लिए दोनों खिलाड़ियों ने, बढ़िया रनिंग, और ऐसे में हैदराबाद तेजी से अपने कारवां को आगे बढ़ाता हुआ 137 पर 5। 16वां ओवर चल रहा है, हैदराबाद क्या 200 के ख्वाब भी देख रहा है, देख सकता है बिल्कुल, अगर ये दोनों टिक गए तो 200 भी बन सकते हैं, 137 फॉर 5। 16वां ओवर, चौथी गेंद, स्ट्राइक पर समद, 12 रन बनाकर 6 गेंदों में, रेड्डी ने 36 में 64 किए हैं, चौथी गेंद के साथ चले पटेल, और पटेल की इस गेंद पर बल्ला चला, करारा प्रहार, गेंद बाउंड्री के पार, 4 रन, हर्षल पटेल की ऑफ स्टंप के बाहर धीमी रफ्तार की पटकी गेंद थी, एक कदम उठाकर गेंद को स्लैप कर दिया कवर रीजन में, गेंद बाउंड्री के बाहर 4 रनों के लिए। यकायक पिच जो है इक्वेशन से बाहर चली गई है, बल्ला बोल रहा है, हिम्मत बोल रही है और गेंद बाउंड्री की तरफ डोल रही है, चौके छक्के मिल रहे हैं, दर्शकों की जो बड़ी तादाद है वो खामोश हो गई है, थोड़े से जो समर्थक बैठे हुए हैं हैदराबाद के वो इस वक्त मजा कर रहे हैं, लुत्फ उठा रहे हैं। अगला बॉल और एक बार फिर समद का बल्ला बोला, गेंद बाउंड्री के बाहर, 4 रन, हर्षल पटेल के भी धागे खोल दिए गए हैं, बेहतरीन हिट, पैट्स में गेंद फ्लिक कर दिया लॉन्ग लेग इलाके में और गेंद बाउंड्री के बाहर 4 रनों के लिए। समद न सिर्फ शक्ति का प्रदर्शन कर रहे हैं बल्कि नजाकत भी शॉट में भरपूर देखने को मिला, जब गेंद पैड्स पर आई जोर से मारने की कोशिश नहीं की, उन्होंने गेंद को टहला दिया गैप में और क्योंकि फाइन लेग का फील्डर ऊपर है ऐसे में गेंद सरपट भागती हुई बाउंड्री लाइन के बाहर चली गई 4 रन के लिए। इस चौके के साथ हैदराबाद 145 5 विकेट के नुकसान पर। इस ओवर से 12 रन आ चुके हैं। अंतिम गेंद के साथ हर्षल पटेल, सामने अब्दुल समद, ये गेंद और इस बार समद ने इस गेंद को प्लेस किया, एक रन दौड़ करके पूरा कर लेंगे जब तक कि इस गेंद को फील्ड करके थ्रो किया जाएगा लॉन्ग ऑफ बाउंड्री लाइन से। इस एक रन के साथ समद पहुंचे 21 पर और हैदराबाद 146 रन 5 विकेट के नुकसान पर। नीतीश कुमार रेड्डी आज क्या डिफाइनिंग इनिंग्स खेल रहे हैं और अब्दुल समद ने भी आकर के जो एम्पिटस दिया है, जो उन्होंने पारी खेली है 9 गेंदों पर 19 रनों की, ये बेहतरीन बल्लेबाजी की अलामत है और 45 रनों की 46 रनों की साझेदारी महज 17 गेंदों पर हुई है। ये साझेदारी इन अ क्विक टाइम इन अ हरी ये पार्टनरशिप आती हुई हैदराबाद के लिए और हैदराबाद की बैटिंग के बारे में जैसा कि बार बार मैंने जिक्र किया था कि बैटिंग लंबी है और क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर एक बल्लेबाज इन्होंने ले लिया आज तो बैटिंग लंबी और हो गई है। अभी तो शहबाज अहमद का भी आना बाकी जो कि इज अ वेरी वेरी फाइन बैट्समैन। उज्जवल गोप जी हमारे साथ बहुत बहुत स्वागत है और सूर्या यादव हमारे साथ चंदौली से, सुनील कुमार, जामवंत मौर्या कह रहे हैं वेरी नाइस कॉमेंट्री इकबाल सर, प्रत्युष मौर्या, मासूम मौर्या यूपी आजमगढ़ से बहुत बहुत अभिनंदन आपके बच्चों का और आपका, विकास सत्या जी हैं और कह रहे हैं कि इकबाल भाई, आसिम भाई आज दोनों आप किसको जिता रहे हैं, यार मैच अच्छा हो जाए बस मैं ये चाहता हूँ, आसिम भी संभवतः यही चाहते हैं।
कि मैच अच्छा हो, जीते हारे कोई लड़के अगर आखिर में फैसला हो ना तो मजा ज्यादा आता है। क्योंकि देखिए ये कोई इंडियन टीम तो है नहीं कि हम इंडिया को समर्थन करेंगे, यहाँ फ्रेंचाइजी क्रिकेट है, जो जिस दिन अच्छा खेल जाए अपना, मतलब आईपीएल आते हम ना, हम थोड़े दिल फेंक हो जाते हैं, दिल फेंक आशिक जैसे होता ना, जो अच्छी लगी उधर ही डोल लिए, तो वैसा टाइप इधर हो जाता है आईपीएल। इंडिया के लिए तो भाई चलो वहां पर तो कमिटमेंट है, इंडिया जब खेलेगा किसी और का समर्थन नहीं हो सकता, लेकिन आईपीएल में ना हमें मसाला चाहिए, हमें मजा चाहिए, इसलिए लगता। अरे आज हैदराबाद ने बड़े फैंस जोड़े इस चक्कर में कि हैदराबाद ने जो 277 रन बना डाले, बड़े लोग अब हैदराबाद को बहुत हाई रेट करते हैं और उम्मीद इंतजार करते हैं कि भाई किस दिन हैदराबाद का मुकाबला होगा। तो उसी तरह से हम लोग भी चाहते हैं कि भाई जो अच्छा खेले हम उसके फैन। फॉर एग्जाम्पल दैट कैब ड्राइवर, वो बात कर रहे हैं हैदराबाद की और अभिषेक शर्मा की। एब्सोल्युटली बिल्कुल सही याद दिलाया आपने कि वो कैब ड्राइवर जिसका मैंने जिक्र किया था भाई, वो हैदराबाद की बातें कर रहे हैं, वो रहते दिल्ली में हैं, गाड़ी दिल्ली में चलाते हैं, दिल्ली के रहने वाले हैं, लेकिन बात हो रही है हैदराबाद की, बात हो रही है अभिषेक शर्मा की। तो ये होती है फैन फॉलोइंग जब क्रिकेट अच्छी होती है किसी भी टीम के द्वारा। हमारे साथ फैक्ट एक्सपी हैं, केसर नरोका जी हैं और आशीष गुप्ता जी हमारे साथ, रंजय कुमार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वर्षा अबरोल जी हमारे साथ हैं, कृपा सिंह हमारे साथ, बहुत बहुत अभिनंदन आप सभी का। और भूमिश सवाई गोदारा जी कहते हैं, सर नमस्कार, क्या बोल रहे हो, आज धड़ाधड़ चौके के साथ आपका भी जोश बढ़ गया, दिमाग का भी जोश बढ़ गया। सवाई गोदारा चांद, नए ओवर की शुरुआत होती हुई पहली गेंद, और इस पहली गेंद को खेल दिया बल्लेबाज सावंत ने और गेंद जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर, चार रन। अर्शदीप सिंह की फुल पिच डिलीवरी ऑफ स्टंप के बाहर, बल्ला लगाया, दिशा भर दे दी और गेंद जाएगी थर्ड मैन बाउंड्री के बाहर, चार रन के लिए 150 रन पूरे सनराइजर्स हैदराबाद के इस चौके की मदद से। एक समय लग रहा था कि अगर 150 हैदराबाद 20 ओवर में बना ले तो बड़ी बात होगी, अब देखिए हैदराबाद ने जो एक ओवर 22 का, एक ओवर 15-16 का इस तरह से जो निकाले हैं, अब 17वें ओवर में हैदराबाद 150 के पार है, मतलब 150 के ऊपर है। ये है क्रिकेट जो कहानी बदल सकती है। 18 गेंदों पर 50 रनों की साझेदारी हुई है इस विकेट के लिए, यानी छठे विकेट के लिए। अर्शदीप सिंह एक बार फिर से तैयार, अपना तीसरा ओवर डालने के लिए आए हैं, बाएं हाथ से ओवर द विकेट, अगली गेंद और इस बार अच्छी गेंद अर्शदीप सिंह की, गति में परिवर्तन किया, अब्दुल समद के लिए ऑफ स्टंप के बाहर, फुल पिच डिलीवरी थी और इस गेंद को खेलने के प्रयास में पूरी तरह से चूक गए बल्लेबाज। मार्केट अप्स एंड डाउन्स बॉदरिंग यू? स्टार्ट ट्रेडिंग इन futures and options today. Open free DMAT account now. Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. Hey, listen. This video can help you save up to 46,800 rupees in taxes. Have you heard of ELSS funds? They are a great option to consider if you're looking to save tax. Just open your Grow app. Check out the tax saving mutual funds collection. You'll see a list of all the funds here that help you pay less tax and invest more. Check it out today. Download Grow. Mutual fund investments are subject to market risk. Read all scheme related documents carefully before investing. Backward point par dhar liya gaya Abdul Samad. ऑफ स्टंप के बाहर फुल पिच गेंद और इस गेंद को स्क्वायर ऑफ द विकेट, बैकवर्ड पॉइंट क्षेत्र में हवा में उछाला था, लेकिन बाउंड्री लाइन पर हर्षल पटेल फील्डिंग कर रहे थे, उन्होंने कोई गलती नहीं की और विकेट नंबर 6 जाता हुआ हैदराबाद का 150 की रन संख्या पर। अब्दुल समद शॉर्ट बट स्वीट स्टे एट द क्रीज, 12 गेंदों पर 25 रन बनाकर वो जा रहे हैं 200 से ऊपर की स्ट्राइक रेट के साथ। ये इंपैक्ट वाली पारी खेल करके अब्दुल समद वापस जा रहे हैं और अब शहबाज अहमद लेफ्ट हैंडर मैदान पर प्रवेश करते हुए, शहबाज भी बहुत ही लंबी हिट्स लगाने के लिए जाने जाते हैं और यकीनन आज उम्मीद की जा रही है कि वो बढ़िया बल्लेबाजी करेंगे। हर्ष हमारे साथ हैं, कह रहे हैं कैसे हो सर, बढ़िया है जी, बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया है भाई, बढ़िया है एकदम। राजू अवस्थी जी हैं, इंडियन गेमर हैं, भूमिहर जी हैं, हरमनदीप सिंह हैं और अर्जुन सिंह भी हमारे साथ हैं
बहुत बहुत स्वागत है। राजिंदर सिंह भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मुंजाम अली भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मावी गेमिंग वाईटी भी हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत आप तमाम साथियों का। आप लोग वीडियो को फटाफट लाइक कर दें दोस्तों, लाइक्स की संख्या को बढ़ाएं आप लोग सब लोग मिल करके, और जिन दोस्तों ने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फिलहाल अर्शदीप सिंह नए बल्लेबाज शहबाज अहमद को गेंद डालेंगे, बाएं हाथ का गेंदबाज, बाएं हाथ का बल्लेबाज इस वक्त गेंद डालने के लिए तैयार। पहली गेंद, और इस पहली गेंद को शहबाज ने खेल दिया एक रन के लिए, जब तक कि इस गेंद को फील्ड किया जाता ऑन साइड में मिड विकेट बाउंड्री लाइन के आसपास, और सिंगल के साथ शहबाज का खाता खुला। हैदराबाद 151 for 6, 151 रन 6 विकेट के नुकसान पर। 17वां ओवर पारी का चल रहा है। टॉस जीता पंजाब ने पहले बॉलिंग करने का निर्णय लिया है, और इस वक्त पंजाब की टीम ने थोड़ी पकड़ इस मुकाबले में ढीली की है, क्योंकि पंजाब ने जितनी अच्छी गेंदबाजी की है थ्रू आउट द इनिंग्स, उनको 150 के नीचे रोकना था। इस बीच अगली गेंद, नीतीश रेड्डी ने इस गेंद को हवा में खेला, खिलाड़ी गेंद के नीचे और आउट। फुल टॉस गेंद ऑफ स्टंप के बाहर, मिस टाइम स्ट्रोक लॉन्ग ऑफ पर कगिसो रबाडा ने कैच किया, कंफर्टेबल टेक, और ऐसे में हैदराबाद ने छठा विकेट गंवा दिया है 151 पर। और क्या दोबारा वापसी पंजाब की टीम कर रही है आसिम। जैसे ही जिक्र हुआ कि थोड़ा सा ढील पंजाब की तरफ से हुई, वैसे ही दो विकेटें यकायक दोनों सेट बल्लेबाज आउट होकर वापस जा रहे हैं। लेकिन इस मुकाबले के नज़रिए से अगर देखें तो इन दोनों ने जो काम कर दिया हैदराबाद के लिए, हैदराबाद 150 के पार है, गिरते पड़ते 180 तक पहुंच जाएगी टीम हैदराबाद, क्योंकि पैट कमिंस अभी बैटिंग करने आने बाकी हैं। और नीतीश रेड्डी जो है वो 37 गेंदों में 64 रन बनाकर बल्लेबाजी करके आउट होकर गए हैं। और जैसा इकबाल ने जिक्र किया ना कि समद ने जो 12 गेंदों में 25 बनाए, वो इम्पैक्ट ये था कि आप 100 से 150 आ गए विद इन सेकेंड्स आप आ गए। अगर वही 25 रन 20 गेंदों में होते तो टीम का स्कोर 138 होता और टीम अपना विकेट जाया करती। ये इम्पैक्ट बहुत ध्यान में रखना है T20 क्रिकेट में, जो ये खिलाड़ी 20-25 की पारियां तेजी से खेल देते हैं, और ये बड़ा अहम है। वरना अगर रन बॉल खेलते तो हैदराबाद 150 पर 20 ओवर्स के बाद पहुंचती। फिलहाल ओवर की आखिरी गेंद, 4 विकेट ले चुके हैं अर्शदीप, अपने कोटे के तीसरे ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं आखिरी गेंद, और इस मरतबा इस गेंद को कप्तान ने खेला पॉइंट की बगल से एक रन के लिए। ओवर समाप्त किया। पैट कमिंस सिंगल के साथ अपने इनिंग की शुरुआत, अपने इनिंग का आगाज करते हुए 17 ओवर्स के बाद स्कोर 152, 7 विकेटों के नुकसान पर। पैट कमिंस एक पर, शहबाज एक पर, दोनों बल्लेबाजों ने एक एक बनाए हैं, एक एक गेंदे खेली हैं, और यकायक दो खिलाड़ी फटाफट दोनों सेट बल्लेबाज आउट हो गए हैं। और ऐसे में अब इन दो खिलाड़ियों के ऊपर जिम्मेदारी है अंतिम 3 ओवर खेलें, और अंतिम 3 ओवर में कम से कम 30 रन बना दें ताकि हैदराबाद 180 के पार जाए। और ये रन 170 के पार जाएंगे, हैदराबाद इस मुकाबले में अपने आप को लड़ाई में पाएगा। 152 for 7, 17 ओवर्स की गेंदबाजी के बाद शशांक और आशुतोष की वो हीरोइक्स पिछले मुकाबले में पंजाब इस ऑनस्लॉट के लिए। नहीं, एक विकेट जाने के बाद शायद वो नीतीश कुमार रेड्डी तो बिल्कुल वो जोर से मारने के उन्होंने कवर कर लिया था जो एरिया जहां तक गेंद तक पहुंचना था वो पहुंच गए थे। एक और विकेट गिर सकता है यहां पर। यहां पर सीम सामने बॉल गिर गई, कोई खिलाड़ी था ही नहीं, न कीपर वहां तक पहुंच सकता था, ना बॉलर, ना डीप मिड विकेट का वो खिलाड़ी। एक बात मैंने इसलिए उठाई ना कि उस अब्दुल समद का विकेट गिरने के पहले एक तो 50 रन की साझेदारी हो गई थी, और उसके पहले 31 गेंदों में 69 रन आ गए थे, तो मोमेंटम वापस आ गया था सनराइजर्स के पास। यानी वो बिल्कुल वो मोमेंटम को कैरी करना चाह रहे थे। अगर आपको कई बार वो गेंदबाजी की भी तारीफ करनी होगी जहां पे उन्होंने गेंदबाजी करी, ये वाइड होगी, बिल्कुल वाइड है।
अर्शदीप सिंह रेकवर इन चीफ नई गेंद के साथ, ये ट्रैविस हेड का विकेट। पंजाब को जरूर कॉन्फिडेंस दे रही है और वो पंजाब की बल्लेबाजी को बड़ा मजबूत कर रही है। 18वें ओवर की शुरुआत के लिए रबाडा अपने कोटे के अंतिम ओवर में पहली बॉल लेकर तैयार। सामने बल्लेबाज पैट कमिंस, बढ़िया गेंद, खगिसो रबाडा ने पैट कमिंस को चकमा दे दिया। धीमी रफ्तार की गेंद, ऑफ स्टंप के बाहर थी, पॉइंट की बगल से खेलना चाहते थे, फील्डर मौजूद और कोई रन नहीं। कई मरतबा ऐसा होता है कि आप बहुत उमदा शॉट खेलते हैं, जैसे समद आउट हुए, इतना बढ़िया टाइम कर दिया था शॉट को ऑफ स्टंप के बाहर, लेकिन सीधा फील्डर के हाथ में गेंद गई। नीतीश ने गेंद को टाइम नहीं किया, उनके टो एंड से गेंद टकराई और क्योंकि तेज डिपिंग यॉर्कर थी, ऐसे में टाइम न कर सके। फिलहाल अगली गेंद और इस मरतबा इस गेंद को उड़ाया, गेंद फील्डर से दूर, दो रन लेने का मौका है बल्लेबाजों के पास। पैट कमिंस के बल्ले के ऊपरी हिस्से पर टकरा कर गेंद मिड विकेट के खाली इलाके में गई थी। दो रनों के साथ हैदराबाद का स्कोर 154 सात विकेटों के नुकसान पर। स्ट्राइक पर कमिंस 3 रन बनाकर इस सीजन के दूसरे सबसे सेकंड मोस्ट एक्सपेंसिव क्रिकेटर ऑफ आईपीएल, इस वक्त सेकंड मोस्ट एंड थर्ड मोस्ट एक्सपेंसिव क्रिकेटर्स खेल रहे हैं और वो तीसरे खिलाड़ी हैं सैम करन। फिलहाल अगला बॉल वाइड कर बैठे खगिसो रबाडा, ऑफ रडार ऑफ लाइन दिशा से भटके और रबाडा ने कुछ ज्यादा ही गेंद को पटक दिया और गेंद बाउंसर की शक्ल में, वाइड की शक्ल में एक रन दे गई। 3 रन इस ओवर से, 2 गेंदें हुई हैं, यह 18वां ओवर है। कमिंस 3 रन बनाकर स्ट्राइक ले रहे हैं। शहबाज अहमद 1 रन बनाकर बल्लेबाजी कर रहे हैं नॉन स्ट्राइक गेंद पर। ओवर की तीसरी गेंद के साथ रबाडा एक मरतबा फिर गेंदबाजी करने के लिए तैयार। पंजाब आज ओवर रेट में काफी पिछड़ रहा है, चलेंगे गेंदबाज गेंदबाजी करने के लिए और इस गेंद को पैट कमिंस खेलना चाहते थे। पैट कमिंस ने इस गेंद पर अपनी विकेट गवा दी है, गेंद सीधा विकेटों में जाकर दाखिल होती हुई, विकेट जल उठे और हैदराबाद की 8वीं विकेट सीधी विकेटों में फुल पिच गेंद कर दी खगिसो रबाडा ने और आज की शाम की अपनी पहली कामयाबी। Knockout all your financial worries. This season, Kisht offers credit up to rupees 2 lakhs in just 2 minutes. Click here to download the Kisht app now. Pat Cummins 3 run banakar bold hue Rabada ki seedhi gend aur is gend par balla chalaya tha, gend ki raftaar kam thi, balla chal gaya, gend baad mein aayi aur gend wicketon mein samayi. 155 आठ विकेटों के नुकसान पर और इकबाल यही कह रहे हैं कि अभी भी 15 गेंदें ढाई ओवर, यानी कि कम से कम 30 रन 25 रन आराम से, अभी भी 180 तक पहुंचने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन विकेटों ने दगा दी है, 8 विकेटें गिर चुकी हैं और अब बल्लेबाजी के लिए शहबाज के साथ किसी को बस साथ देने के लिए शहबाज को अब यहां से गेम चलाना होगा। 1 रन बनाकर शहबाज अहमद बल्लेबाजी कर रहे हैं, लेकिन सवाल ये भी है आसिम की, भुवनेश्वर कुमार बल्लेबाजी के लिए आए हैं और भुवनेश्वर में वो बैटिंग की कैपेबिलिटीज हैं। अगली गेंद भुवनेश्वर के लिए और इस बार भुवनेश्वर कुमार ने इस गेंद को खेलना चाहा, लेकिन इस गेंद ने पूरी तरह से बल्ले को चकमा दिया और गेंद चली गई विकेट कीपर के ग्लव्स में। भुवनेश्वर कुमार हैं तो आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि स्ट्राइक रोटेट होगा और अब शहबाज अहमद को वो स्ट्राइक देंगे और ज्यादातर हिटिंग्स जो है बची हुई गेंदों पर शहबाज करने वाले हैं। इस ओवर की अगली गेंद और एक बार फिर से बेहतरीन गेंदबाजी रबाडा की, भुवनेश्वर कुमार स्ट्राइक देने की कोशिश कर तो रहे हैं लेकिन गेंद बल्ले पर आ नहीं रही है। ऑफ स्टंप की लाइन पर यह गेंद थी, बैकफुट पर खेला इस गेंद को लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में कोई संपर्क नहीं, गेंद चली गई विकेट कीपर के ग्लव्स में। विकेट कीपर ने इशारा किया कि क्या रिव्यू लिया जाए क्या, लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में फासला साफ तौर पर गेंदबाज को भी नजर आया तो ऐसे में उन्होंने रिव्यू न लेने का फैसला किया है। इस ओवर की अंतिम बॉल और इस अंतिम गेंद को भुवनेश्वर ने खेला, 1 रन मिल जाएगा और अगले ओवर में स्ट्राइक भुवनेश्वर कुमार के पास रहेगी। रबाडा की गेंद पैड्स पर आ रही थी, ऑन साइड में फ्लिक करना चाहते थे, संभवतः यह लेग बाई का रन है, 1 रन पूरा कर लिया और इसके साथ ही 18 ओवर के बाद हैदराबाद 156 8 विकेट के नुकसान पर।
12 गेंदें यानी 2 ओवर्स 156 पर 8। भुवनेश्वर कुमार यकीनन जब भारतीय टीम के दरवाजे खटखटा रहे थे, युवा थे उस वक्त, यूपी के ये माने जाने ऑलराउंडर थे, बेहतरीन बल्लेबाजी 150s इनकी रेड बॉल क्रिकेट में रही। लेकिन उसके बाद जब भारतीय टीम में आए, अपनी स्विंग गेंदबाजी पर इतना काम किया और बहुत नाम भी कमाया, विकेटें भी हासिल की, बहुत सारे मैचेस भी भारत को जिताए, उनके अंदर ये आखिरी 2 ओवर्स खेलने की काबिलियत इस वक्त टेस्ट हो रही है एज अ बैट्समैन। लेकिन क्योंकि रबाडा के ओवर ख़त्म हो गए हैं तो अब वो मुश्किल नहीं होने वाली है। रबाडा की लेंथ, रबाडा की गेंदों में उछाल अलग ही रहता है। चौथे ओवर की गेंदबाजी अपने कोटे के और टीम के 19वें ओवर के साथ अर्शदीप सिंह फाइफर की तलाश में। पिछले दिन भी एक फाइफर आया, आज के दिन भी क्या एक फाइफर आने वाला है। 19वां ओवर पहली गेंद के साथ, गेंदबाज तैयार, अर्शदीप सिंह, सामना करेंगे भुवनेश्वर कुमार। दाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए इस वक्त फील्डिंग में तब्दीली हो रही है। पहली गेंद, और पहली गेंद पर बल्ला चला, भुवनेश्वर का गेंद बाउंड्री के बाहर, 4 रन या फिर रोक लिया गया है, ऑफ स्टंप के बाहर, बढ़िया ड्राइव लगाया था, गेंद कवर बाउंड्री की तरफ गई थी, रबाडा ने जंप लेकर गेंद को रोक लिया बाउंड्री के अंदर और मिल गए 2 रन। हैदराबाद 158, 8 विकेटों के नुकसान पर भुवी ने कदम निकाला, ड्राइव लगाया और 2 रन पूरे किए 158 पर 8। 19वां ओवर, अर्शदीप सिंह 16 रन देकर 4 विकेटें। अर्शदीप इज वंस अगेन अमंग द विकेट्स, एक बार फिर से विकेटें उनको मिलने लगी हैं, एक बार फिर से अर्शदीप की गेंदबाजी काम आ रही। अगला बॉल, और इस बार भुवी ने इस गेंद को खेल दिया गैप में, 1 रन तेजी से पूरा किया, शहबाज ने दूसरे की मंशा नहीं जताई और 1 रन के साथ छोर बदल कर शहबाज ने अब स्ट्राइक ले ली है। हैदराबाद 159 पर 8, 4 गेंदें इस ओवर में आनी बाकी हैं और 1 ओवर और, यानी 10 गेंदें, टोटल 10 गेंदें, और इन 10 गेंदों पर क्या 15 रन बन जाएंगे, क्या 175 पहुंच रही है टीम, या 20 बन जाएंगे, 180 हैदराबाद के जहन में जरूर होगा और वो बन सकते हैं, 20 रन 21 रन बची हुई 10 गेंदों में आराम से बन सकते हैं। ओवर की तीसरी गेंद के साथ अर्शदीप सिंह चले, सामने शहबाज, और इस बार अर्शदीप ने शहबाज को चकमा दे दिया, ऑफ स्टंप के बाहर फुल पिच गेंद, यॉर्कर के लिए गए, लो फुल टॉस, और ऐसे में कवर्स में खेल को गेंद को खेल बैठे, गैप नहीं निकाल पाए और शायद शहबाज ने हैरत का मुजाहरा किया है, एक्सपेक्ट नहीं किया था, और गेंद लो फुल टॉस की शक्ल में। आने वाले दिन राजस्थान रॉयल्स और गुजरात टाइटंस के बीच जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम पर एक मुकाबला होना है। हैदराबाद के इस, पंजाब के इस मुकाबले के बाद गिल और सैमसन की टीमें आने वाले दिन खेलेंगी। अगली गेंद, और इस मर्तबा गेंद को खेला है शहबाज अहमद ने, क्या गेंद जाएगी, जी हां, गेंद बाउंड्री के बाहर 4 रनों के लिए, ऑफ स्टंप के बाहर इस गेंद को स्क्वायर कट कर दिया और गेंद चली गई बाउंड्री के बाहर 4 रन, बेशकीमती चौका। हैदराबाद 163, 8 विकेटों के नुकसान पर, 8 गेंदें बची हुई हैं, शहबाज पहुंचे 5 पर, हैदराबाद 163 पर 8। 19वां ओवर, 5वीं गेंद, अर्शदीप सिंह अपनी 5वीं विकेट की तलाश भी कर रहे हैं, फाइफर मिल जाए तो क्या बात, 2 गेंदें हैं, 1 विकेट चाहिए। शहबाज स्ट्राइक पर, 5 रन बनाकर 19वें ओवर की 5वीं गेंद, 163, 8 विकेट के नुकसान से बढ़कर 164 हो गया, क्योंकि वाइड कर बैठे हैं, दिशा से भटक गए अर्शदीप सिंह, और इस मरतबा पटकी हुई गेंद थी, कुछ ज्यादा ही पहले अपने कदमों में ही पटक बैठे और गेंद काफी उड़ती हुई बल्लेबाज के सर के ऊपर से, और इसको एलेग अंपायर ने कहा वाइड बॉल। 164 पर 8 हैदराबाद का स्कोर, बची हुई अभी भी 8 गेंदें हैं, दे कैन स्टिल पॉसिबली स्कोर 180, 180 बन जाए तो मुकाबले में थोड़ी धमक आ जाएगी, क्या ये होना है तय है, या फिर ये रन काफी हैं इस मुकाबले को रोमांचक बनाने के लिए। 5वीं गेंद के साथ गेंदबाज अर्शदीप सिंह, लंबे कद के बाएं हाथ के गेंदबाज, और इस बार शहबाज ने इस गेंद को लिफ्ट किया, गेंद हवा में और गेंद बाउंड्री के बाहर 6 रन, अर्शदीप सिंह को जड़ दिया है छक्का, ऑफ स्टंप के बाहर से घुटना टेक, एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से गेंद बाउंड्री के बाहर उड़ती हुई 6 रन, व्हाट अ हिट, प्रोबेबली द हिट ऑफ द डे, कैरेबियाई स्टाइल में घुटना टेक फास्ट बॉलर को कवर्स के। यार इंडिया कितना आगे बढ़ रहा है, नहीं पर इन्वेस्ट कहाँ करूं? इंडेक्स म्यूचुअल फंड से शुरू कर, इंडिया बढ़ेगा, सेंसेक्स उठेगा। हालांकि लॉयड और रिचर्ड्स कहेंगे कि फास्ट बॉलर नॉट मीडियम पेसर्स,
तो अर्शदीप की गेंद 131 की रफ्तार की थी, फिर भी मेवाज से आए इस बल्लेबाज ने समा लूट लिया है। शहबाज ने क्या शॉट लगाया है, 6 रन। हैदराबाद 170 पर 8, 18.5 ओवर्स के बाद हैदराबाद एक बार फिर से सर्च कर रहा है। 7 गेंदें बची हुई हैं, गेंद जाकर जाल में फंस गई। जैसे चिड़िया जाल में फंस गई, बुलबुल पिंजड़े में बंद हो गई। और क्या पंजाब भी अब हैदराबाद के जाल में फंस तो नहीं रहा है, क्योंकि जितना स्कोर हैदराबाद ने इस पिच पर कर दिया है, इस पिच पर बैटिंग करना इतना आसान है नहीं। बिल्कुल, 19वां ओवर चल रहा है, क्या हैदराबाद ने वो जाल बिछाया। आखिरी गेंद, सिंगल भाग लिया है इस गेंद पर शहबाज ने, चालाकी दिखाई, स्ट्राइक अपने पास रखी है। 19 ओवर्स के बाद 171, 8 विकेटों के नुकसान पर शहबाज पहुंचे 12 पर। बढ़िया पारी है ये, 5 गेंदों में 12 रन। खूबसूरत छक्का लगाया शहबाज ने, 6 रहे से हैं, वायरी फ्रेम है, लेकिन जान है हड्डियों में, जिस तरह का हिट लगाते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करते रहें, लाइक की तादाद संख्या नंबर बहुत कम है, और जिन साथियों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें। मुकाबले में लुत्फ आ रहा है, अंधारे आ रहे हैं, और लगता है कि ये मुकाबला जरूर भरपूर हो जाएगा। जी हाँ बिल्कुल, जिस तरीके से शुरुआत हुई हैदराबाद की, लगा नहीं था कि हैदराबाद इतना स्कोर करेगा। और आखिरी ओवर अगर गलती से सैम करन महंगा कर दिया उन्होंने, तो फिर ये मुकाबला हैदराबाद को हराना पंजाब के लिए बड़ी टेढ़ी खीर हो जाएगी। पंजाब के लिए कुछ ओवर्स महंगे क्या निकले, मुकाबले की तस्वीर यहाँ पर पलटती हुई नजर आ रही है। और ये T20 क्रिकेट है, किस तरीके से गेम का कॉम्प्लेक्शन चेंज कर दिया जाएगा आपको नहीं मालूम। 2-3 ही ओवर्स महंगे आए हैं, लेकिन कहानी बदल दी गई है उन 2-3 ओवरों में ही। नए ओवर की शुरुआत, आखिरी ओवर की शुरुआत सैम करन करेंगे, बाएं हाथ के गेंदबाज। बल्लेबाजी कर रहे बाएं हाथ के शहबाज अहमद, पहली बॉल, शहबाज ने इस गेंद को खेला, दौड़कर 1 रन पूरा किया। जब तक इस गेंद को फील्ड किया जाएगा लॉन्ग ऑफ बाउंड्री लाइन पर, 1 रन से ज्यादा नहीं। और इस 1 रन के साथ शहबाज पहुंचे 13 पर, हैदराबाद 172, 8 विकेट के नुकसान पर। चतुराई के साथ गेंद आगे पिच कराई और बल्लेबाज को रूम नहीं दिया, और ऐसे में सिर्फ आड़े बल्ले से ड्राइव कर पाए लॉन्ग ऑफ पर, क्योंकि गेंद इतनी सटीक थी कि एलिवेशन लेना इस पर बड़ा मुश्किल था। और ऐसे में अब भुवनेश्वर कुमार के पास स्ट्राइक है सैम करन के खिलाफ। भुवनेश्वर कुमार 3 रन बनाकर खेलते हुए, क्या चांसेस ये भी लेंगे, लेना चाहिए, आखिरी ओवर है। अगली गेंद सैम करन बाएं हाथ से ओवर द विकेट, ये गेंद भुवनेश्वर के लिए, और इस बार भुवनेश्वर ने इस गेंद को निकाला गैप में, 1 रन दौड़ करके पूरा करेंगे जब तक मिड विकेट बाउंड्री लाइन पर गेंद को फील्ड किया जाएगा। सिकंदर रजा का थ्रो आया और इस 1 रन के साथ अब भुवनेश्वर पहुंचे 4 पर, हैदराबाद 173, 8 विकेट के नुकसान पर। शहबाज अहमद इस वक्त अब स्ट्राइक पर एक बार दोबारा आते हुए, 4 गेंदें अभी भी बची हुई हैं, अगर 2 बाउंड्रीज भी लग जाए यहां तो ये स्कोर 185 हो जाएगा। 2 छक्के अगर लग जाए तो 185 स्कोर हो जाएगा, and that will be a pretty good total. Agli gain Sam Curran ki full pitch delivery, behtareen gendbazi Shehbaz Ahmed is gend ko sirf balle ke jad se khel paye long off par, 1 run sirf mila, aur is 1 run ke sath Shehbaz pahunche 14 par, Hyderabad 174, 8 wicket ke nuksan par. Sunrisers Hyderabad 174 run, 8 wicket ke nuksan par, aakhri 3 gendon ka aana baki hai. सैम करन बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं इस आखिरी ओवर में, पहली 3 गेंदों पर 3 रन सिर्फ उन्होंने खर्च किए हैं। बाउंड्री अगर सैम करन नहीं देते हैं तो ये बहुत बढ़िया ओवर कहा जाएगा। अगली गेंद करन की और इस बार भुवनेश्वर कुमार ने इस गेंद को खेल दिया, गेंद जा रही है मिड विकेट की दिशा में, 1 रन पूरा किया, दूसरे के लिए पलटेंगे निश्चित तौर पर जब तक इस गेंद को सिकंदर रजा उठाकर थ्रो करेंगे अपनी बाईं तरफ जाकर। और इन 2 रनों के साथ भुवनेश्वर कुमार पहुंचे 6 की रन संख्या पर और हैदराबाद 176, 8 विकेट के नुकसान पर। सैम करन का ये अंतिम ओवर है, 3.4 ओवर में 35 रन दिए हैं, 1 सफलता उन्होंने हासिल की है। इस ओवर की 5वीं बॉल और इस बार भुवनेश्वर ने इस गेंद को हवा में उछाला है, क्या डिस्टेंस जाएगी, जी नहीं, गेंद पकड़ ली गई है और ऐसे में लॉन्ग ऑफ बाउंड्री लाइन के फील्डर ने एक आसान सा कैच लिया, जॉनी बेस्टो कैच लपकते हुए भुवनेश्वर कुमार 9वें विकेट के रूप में वापस जाते हुए 6 रन बनाकर
और हैदराबाद 176 9 विकेट के नुकसान पर 19.5 ओवर के बाद। और अब तो ये तय हो गई कि शहबाज अहमद को स्ट्राइक नहीं मिलनी है अनलेस की नो बॉल पर सिंगल दौड़ दिया जाए, वाइड पर सिंगल दौड़ दिया जाए जी। और ये गलती की है भुवनेश्वर ने, इतना तजर्बा होने के बावजूद भी गेंद को उड़ाकर मारने की कोशिश देखा फील्डर सामने, धीमी गेंदें हो रही। टाइम टू बीट द मार्केट वॉलेटिलिटी, ट्रेड इन फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस। चांस लिया था लेकिन ये जो नए रूल हैं वो ये कहते हैं कि आप छोर बदलने कोई फायदा नहीं, जो खिलाड़ी आउट हुआ उसकी जगह जो नया खिलाड़ी आएगा वो आकर स्ट्राइक लेगा अनलेस एंड अनटिल कि ये रन आउट ना हो। तो ऐसे में आखिरी बल्लेबाज उनादकत आ रहे हैं बल्लेबाजी करने के लिए और वो आखिरी गेंद का सामना करेंगे। स्ट्राइक पर है उनादकत, ये आखिरी गेंद और इस गेंद को उड़ाया उनादकत ने, गेंद हवा में और बाउंड्री के बाहर, 6 रन। जयदेव उनादकत ने कहा कि हम भी हैं जोश में और गेंद लॉन्ग ऑन पर हर्षल पटेल की उंगलियों से छिटकती हुई चली गई बाउंड्री के बाहर, 6 रन। व्हाट अ फिनिश, हैदराबाद फिनिशिंग एट 180+ व्हिच इज वेरी वेरी फॉर्मिडेबल टोटल ऑन दिस पिच। This is going to be an electrifying contest. ये एक बेहतरीन मुकाबला होने वाला है देवियों और सज्जनों, कहीं जाइएगा मत क्योंकि हम इनिंग ब्रेक में कहीं नहीं जा रहे हैं, आपसे बातें करेंगे कमेंट सेक्शन में। तो 182 रन 9 विकेटों के नुकसान पर बेहतरीन रिकवरी हैदराबाद ने की है आफ्टर लूजिंग 4 विकेट्स एंड आफ्टर लूजिंग अ लॉट ऑफ मोमेंटम। शुरू के 12-13 ओवर्स तक 6.5-7 रन पर ओवर के हिसाब से ही रन बन रहे थे, उसके बाद समत और रेड्डी ने जो 50 रन जोड़े 3 ओवर्स में उस पार्टनरशिप ने कमाल कर दिया। बहरहाल 20 ओवर्स के बाद 182 9 विकेटों के नुकसान पर 183 पंजाब को बनाने होंगे। पुर मोहाली चला गया है, अमृतसर से मोहाली बिल्कुल शिफ्ट हो गया है। तो और मोहाली से अब देखिए मुल्लनपुर, वो मोहाली कहेगा अमृतसर से कि भाई 80 देखो, 80 सजे बजे स्टेडियम है ना, हमें तो मिला नहीं है और बहुत पुराना स्टेडियम, लेकिन हाँ उम्मीद हम करेंगे कि आने वाले दिनों में उस स्टेडियम को एक बार फिर से रीइन्वेंट किया जाए, हो सकता है कि मुकाबले हों। भारत में तकरीबन हर मीडियम सिटीज़ में स्टेडियम बन चुके हैं, हर अब तो बनारस में यानी वाराणसी में एक बहुत बड़ा स्टेडियम बन रहा है। तो अब मैचेस कहाँ कहाँ रखे जाएंगे ये आने वाला वक्त बताएगा, हालांकि क्रिकेट बहुत होती है। आशीष गुप्ता है, हालांकि साथ ही आपको बता दूँ कि शिव कुमार जी हैं, आराध्या जी हैं, रंजीत सिंह जी हैं, देव कुमार जी हैं, ये नमस्ते झारखंड से सुनते हैं। देव कुमार जी स्वागत है आपका। जाकिर हुसैन जी बहुत शुक्रिया, आपने कमेंट्री को पसंद किया है। दीपक बहराइच से नानपारा से हमें सुनते हैं, अच्छा जमुनहा से सुन रहे हैं। रामदीन भाई स्वागत है आपका। मोहम्मद गुलजार, जमुनहा का नाम हम लोगों ने बहुत सुना है हमारे इलाके में, अब ये बताइएगा कि क्या खासियत है वहाँ। शफीक रजा है, कह रहे हैं कि बहुत देर बाद बिरयानी का दम दिखा सर, बिल्कुल आखिर में दिखा दिया कि हैदराबाद ने अपना रंग दिखा दिया। गुलजार जी हैं झारखंड में, कहां से हैं भाई झारखंड में, कहां से हैं भाई झारखंड में, डोड्डा गोड्डा गोड्डा से हैं जी। रामा राम राणा जी, इकबाल भाई मेरे दोस्त, अरविंद कुमार, प्रकाश कुमार, नरेश कुमार, मेरे भाई दयाराम आपकी कॉमेंट्री को बहुत पसंद करते हैं। रामा राम राणा जी, तमाम दोस्त अरविंद कुमार, प्रकाश कुमार, नरेश कुमार और दयाराम भाई को प्रणाम नमस्कार और बहुत दिल से शुक्रिया कि वो कमेंट्री को बहुत पसंद करते हैं। राजेंद्र सिंह भी हैं सर, कपिल सर ने वर्ल्ड कप जिताया था 183 बनाकर, 1983 में जिताया था, 175 उस टूर्नामेंट के दौरान जिम्बाब्वे के खिलाफ उन्होंने बनाए थे और अगर वो ना बनाते तो भारत हारता और भारत फाइनल सेमीफाइनल्स तक नहीं पहुंच पाता और वो भी 19/5 विकेटें गिरने के बाद। भारत के लिए कपिल देव को बहुत लोग याद करते हैं लेकिन कपिल देव जिक्र करते हैं सैयद किरमानी का कि किरी ना खड़ा होता दूसरी तरफ से तो मैं कैसे खेलता। किरमानी ने हालांकि 20-21 रन बनाए थे लेकिन वो पार्टनरशिप बड़ी अच्छी चली गई थी और जिम्बाब्वे भारत को एकदम से पटकनी देने वाला था। और बताते हैं हमारे जो सीनियर्स हैं, कहते हैं कि हमारे तो मतलब कितने लोगों के तो आंख से आंसू आ गया था कि भैया हमें जिम्बाब्वे खा गई, लेकिन कपिल देव ने वो पारी खेली कि वनडे की ग्रेटेस्ट इनिंग्स में से वो पारी गिनी जाती है आज भी, 175 रन 16 चौके और 6 छक्के। राधे श्याम जी भी हमारे साथ हैं, उपनेश तिवारी जी हैं, गुल मोहम्मद जी हैं कुवैत से सुनते हैं, अच्छा काफ़ी सारे हमारे साथी कुवैत और कतर और सऊदी से सुनते हैं।
मनोज कुमार झांसी से सुन रहे हैं। स्वागत है जी देव विश्वास जी, इकबाल भैया जय जगन्नाथ में उड़ीसा से, जय जगन्नाथ भैया उड़ीसा से आप हमें सुन रहे हैं, स्वागत है। और गुल मोहम्मद के साथ साथ सुनील राजपूत जी हैं, सुनील राजपूत जी हमेशा भाइयों यही कहते हैं कि दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें, लाइक कर दें और लाइक की गिनती बढ़ा दें। अमजद खान कहते हैं सलाम अलैकुम इकबाल भाई, आसिम भाई ईद मुबारक आप दोनों को, कल हम ईद मना रहे हैं और कतर में हम नमाज पढ़ेंगे, तो अमजद भाई आप लोगों को ईद बहुत मुबारक हो। हमें तो अभी जितने भी मिडिल ईस्ट में वो तो हाँ केरल में जो कल ईद मना रहे हैं उन सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। हमारे लिए हिंदुस्तान में और इस इलाके में भारत और बांग्लादेश वाले इलाके में तो परसों के दिन ज़्यादा उम्मीद है। हाँ हालांकि आज शाम को बहुत आँख फाड़ फाड़ के लोगों ने कोशिश की चांद देखने की, लेकिन क्या सूत्रों से कुछ पता चला है? आप तो सरकारी सूत्र वाले हैं। सरकारी सूत्र हिलाल कमेटी? नहीं जी अभी तक कोई खबर नहीं है, और नहीं है मतलब ये कि गुरुवार को ही ईद मनाई जाएगी। चलिए जी गुरुवार को मनाई जाएगी सोहेल कॉमेडी, यानी पूरे के पूरे 30 दिन इस बार होंगे। शफीक रजा जी हैं, लड़ाई होगी सर दमदार क्योंकि भूवी का जलवा दिखेगा। बिल्कुल ये लड़ाई होनी है, और ये एक ऐसा स्कोर है ना कि ये 200 सवा 200 भी नहीं है और 150-160 भी नहीं है, ये बीच का स्कोर है। तो टीम पंजाब इच करेगी, यानी कि कदम बढ़ाएगी कि हाँ जीत जाएंगे, और वहीं हैदराबाद बनी रहेगी इस मुकाबले में विकेटें लेकर। क्या ऐसा होना है? हैदराबाद के कुछ खिलाड़ी मैदान की तरफ बढ़ चुके हैं, अहमद शाहिद भी हमारे साथ हैं और हमारे साथ अशफाक अली जी हैं, और कह रहे हैं अशफाक अली की सलाम अलैकुम आप दोनों को, कॉमेंट्री से सचिन तेंदुलकर के ज़माने की याद दिला दी आपने। अशफाक अली जी आपका बहुत स्वागत है, और हम उम्मीद करते हैं कि आप जैसे जो कमेंट आते हैं पुराने ज़माने की याद, वो याद हम दिलाते रहें ताकि आप वो वक्त एक बार फिर से जो है जी सकें। जाखड़ फैमिली व्लॉग्स हमसे पूछ रहे हैं कि कल किसका मैच है, जयपुर का मैदान होगा जाखड़ भाई, और गुजरात टाइटन्स और राजस्थान रॉयल्स के। यस गाइस, बिना बिजली का टॉपर तो नौजवान भारतीय टीम के उभरते हुए कप्तान खिलाड़ियों के बीच, यानी संजू सैमसन और शुभमन गिल की टीमें आमने सामने होंगी, और दोनों टीमें ऐसी टीमें हैं कि जिनका समर्थन करने वाले लोग ज़्यादा हैं, हेट करने वाले कम हैं। गुजरात को और राजस्थान को पसंद करने वाले लोग ज़्यादा हैं, ये वो टीमें हैं, ये मुंबई इंडियंस या जो है आरसीबी नहीं है जिनका पसंद और हेट करने वाला खेमा बनाओ। धीरज धीरू जी हैं, कह रहे सर नमस्ते, शायरी सुनाता हूँ। चलिए जी फरमाइए। कहते हैं कि हथौड़ी की हर एक चोट उसकी यादों में गुजार दिया, वो बेवफा निकल गई इकबाल भाई, हाँ वो तो बेवफा निकल गई इकबाल भाई, पर उसकी मोहब्बत ने हमें कारीगर बना दिया। खैर मैं बॉक्स बनाते हुए सुन रहा हूँ। क्या बात है जी, आपकी प्रेमिका ने आपको हुनरमंद बना दिया है, बहुत किस्मत वाले हैं ये, दिल टूटने के बाद भी आपके पास हुनर कुछ बचा हुआ है, वरना दिल टूटे हुए आशिक टंकी चढ़ जाती है, टंकी में मौसी। बस मौसी एक बार ताश वालों का साथ छूट जाए तो वीरू इतना बुरा भी आदमी नहीं। हाय हाय बेटा, तुम अपने दोस्त की तारीफ कर रहे हो कि उसकी बुराइयां गिना रहे हो? बस क्या करूं मौसी, मेरा तो दिल ही कुछ ऐसा है। जुबैर अली भी हमारे साथ हैं, सुखदेव सिंह जी हैं, और आप सभी का बहुत स्वागत है। राजू पटेल जी हैं, देव सरन कॉन्ट्रैक्टर करुणा कर पोत जी हैं हमारे साथ, मेघवी सिंह जी हैं हमारे साथ, राजेंद्र कुमार जोशी जी हैं, बहुत शुक्रिया जी। शौकत नवाज भी हैं, शौकत भाई कौसी हरी, दीप्ति राठौर हैं, टुडेज मैच हैदराबाद विनर अमर सोलंकी, ये हमारे राजस्थान वाले श्री गंगानगर वाले भाई साहब हैं, और यही कहते हैं कि साथियों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों हम आपसे इल्तिजा, आपसे प्रार्थना करते हैं, आपसे बार बार यही रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक करें। हमारी जो पहली वीडियो, जो एकमात्र वीडियो चल रही है, उस पर सिर्फ 6,500 लाइक्स हैं, इसे 10,000 के पार पहुँचाएं।
विजय रावत ऑफिशियल सर नमस्ते, मैं यूके से हूँ और लाइव वियतनाम में आपकी आवाज मस्त है। बहुत शुक्रिया जी, आप यूके मतलब उत्तराखंड और वियतनाम में हमें सुन रहे हैं, क्या बात है दोस्त, बहुत बहुत स्वागत है आपका। उम्मीद करते हैं कि परदेश में अच्छे दिन गुजर रहे होंगे। समीरुद्दीन है यूट्यूब पर रेडियो जैसी शानदार आवाज में कॉमेंट्री, बहुत अच्छा इकबाल भाई, समीरुद्दीन भाई बहुत शुक्रिया। यही तो कोशिश है कि यूट्यूब को हम रेडियो बना दें आपके लिए। हमारे साथ कविता जाधव जी हैं और हमारे साथ रामाराम राणा जी हैं। इकबाल भाई, हमें आपकी कॉमेंट्री इतनी प्यारी प्यार हुआ है कि जितना सगे भाई से प्यार होता है। अरे राणा जी, आप हमारे भाई से बढ़कर हैं। शौकत नवाज जी हमारे साथ हैं, अफजाल जी हैं, कहते हैं शिखर शतक मारेगा। मुकेश ठाकुर कहते हैं ये मुकेश सिंह ठाकुर गुजरात से हमें सुन रहे हैं। प्रियांशु सिंह भी हमारे साथ हैं, कहते हैं कि मौजूदा जिंदगी की कदर नहीं किसी को, बाद में लोग तस्वीरें देखकर रोते हैं। क्या बात है, बिल्कुल सही बात है, मौजूदा जिंदगी की कदर बिल्कुल भी नहीं है। कहते हैं कि गालिब दिल्ली की सड़कों पर चिल्लाते हुए गुजरते थे, लोग कहते थे देखो पागल जा रहा है, पागल जा रहा है, और आज गालिब की शायरी पढ़ी जाती है। राहुल सांकृतायन के बारे में कहते थे कि गंगा के घाट पे बैठे हैं, लोग कहते हैं क्या गुमसुम बैठा रहता है, कौन आदमी है ये। आज राहुल सांकृतायन की वजह से हमारा जिला आजमगढ़ जाना जाता है। इस वक्त मैदान पर खिलाड़ी आ रहे हैं, पंजाब किंग्स और हैदराबाद के बीच ये मुकाबला। हैदराबाद ने 182 रन मार दिए हैं बोर्ड पर, 183 का चैलेंज पंजाब को अपने ही मैदान पर दे दिया है। क्या पंजाब के अंदर वो पंजाबियत वाला दम है, वो रूह है, वो आग है, वो स्पिरिट है पंजाब की, नेवर से डाई एटीट्यूड है, कभी ना हार मानने वाली पंजाबियों वाली जो वो खासियत होती है, हाँ प्रवृत्ति होती है। क्या भगत सिंह का जज्बा है। थाड़ा राम दर्जी सांचौर वाले स्वागत है भैया आपका, शफीक रजा है, क्या मिमिक्री कर लेते हैं लाजवाब सर, बहुत शुक्रिया जी, स्वागत है आपका। नमस्ते भी हमारे साथ हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों वीडियो को लाइक करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। तमाम सुनने वालों का एक बार फिर से हार्दिक अभिनंदन, स्वागत, वेलकम, खुशामदी, सत श्री अकाल, प्रणाम, नमस्कार, केम छो, दुनिया भर में इकबाल स्पोर्ट्स के सुनने वालों को हमारी तरफ से गुड इवनिंग, शुभ संध्या। इस वक्त आईपीएल 2024 के 23वें मुकाबले में हम मौजूद हैं, जहां पंजाब और हैदराबाद के बीच मोहाली के मुल्लनपुर के नए मैदान पर मुकाबला चल रहा है। और हैदराबाद ने टॉस गंवाया, बैटिंग उनको मिली, पंजाब ने उनको बैटिंग के लिए आमंत्रित किया और पंजाब के खिलाफ हैदराबाद ने 182 रन बना दिए, जिसके जवाब में 183 रन बनाने के लिए अब पंजाब के ओपनर्स मैदान की तरफ बढ़ चुके हैं। ओहो हो, पंजाब के ओपनर्स मैदान की तरफ बढ़ चुके, पंजाब के ओपनर्स कप्तान शिखर धवन और जॉनी बेस्टो और शिखर धवन की जोड़ी, 181 पारियां बेस्टो के खाते में, 331 पारियां शिखर के खाते में। बेस्टो का स्ट्राइक रेट 138 का, शिखर का स्ट्राइक रेट 125 का, 9700 से ज्यादा रन शिखर के खाते में और 4600 से ज्यादा रन बेस्टो के खाते में। पहला बॉल लेकर गेंदबाज भी तैयार हो रहे हैं। आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है, बहुत इस्तकबाल, बहुत वेलकम, दिल की गहराइयों से स्वागत। इस वक्त भुवनेश्वर कुमार के हाथ में चमचमाती हुई सफेद रंग की कोकबुर्रा गेंद है और इस मैदान पर पहला बॉल लेकर वो तैयार है। 289 विकेटें ली हैं 275 मुकाबलों में। बाएं हाथ के बल्लेबाज शिखर धवन स्ट्राइक पर होंगे गेंदबाजी का सामना करने के लिए। 183 का चैलेंज 120 गेंदों में। याद रहे कि ये पिच थोड़ा धीमा है, इस पिच पर पैट्रिक कमिंस की गेंदबाजी शानदार हो सकती है। पिच पर गेंद को पटकने वाले गेंदबाज हैं पैट कमिंस और इस वक्त गेंद स्विंग गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार के हाथों में है। पहला बॉल लेकर चलते हुए सामने धवन, पहली गेंद बढ़िया गेंद के साथ शुरुआत की है, एंगल डिलीवरी और शिखर धवन ने इस गेंद को सम्मान दिया, इज्जत दी, ऑफ स्टंप के बाहर जाती हुई इस गेंद को फ्रंट फुट पर आकर सिर को झुकाते हुए डिफेंड किया और इस गेंद पर कोई रन नहीं। 139 किलोमीटर की रफ्तार भुवि ने गति के साथ रफ्तार के साथ शुरुआत की है और रफ्तार के साथ अपनी बेबाक कमेंट्री के साथ आ रहे हैं माइक पर मोहम्मद इकबाल, स्वागत इकबाल। शुक्रिया आसिम। तो इस वक्त दूसरी गेंद के साथ भुवनेश्वर कुमार तैयार हो रहे हैं और सामना करने के लिए तैयार शिखर धवन,
जो कि टीम के कप्तान हैं। अभी बहुत ज्यादा उनका बल्ला खुला नहीं है इस सीजन, रन आए हैं लेकिन स्ट्राइक रेट ज्यादा बेहतर नहीं है। अगली गेंद भुवनेश्वर की ऑफ स्टंप के बाहर, कट किया इस गेंद को पॉइंट के क्षेत्र में, लेकिन डाइव लगाते हुए वहां पर इस गेंद को अभिषेक शर्मा ने रोका। रन बनाने का कोई मौका नहीं है शिखर धवन के पास। शिखर धवन और जॉनी बेस्टो को आज देर तक बैटिंग करनी होगी, थोड़ा एक तेज शुरुआत दिलाने की कोशिश करनी होगी। हालांकि एक मुकाबला ऐसा भी रहा जब इन दोनों बल्लेबाजों ने 100 पार्टनरशिप की, लेकिन इसके बाद भी मुकाबला पंजाब की टीम हार गई थी। भुवनेश्वर कुमार दाहिने हाथ से ओवर द विकेट, अगली गेंद धवन के लिए और एक बार फिर से बेहतरीन गेंद भुवनेश्वर कुमार की। ऑफ स्टंप की लाइन पर गेंद, ड्राइव किया इस गेंद को लेकिन एक्स्ट्रा कवर के फील्डर को भेद ना पाए शिखर धवन, और ऐसे में एक और डॉट डिलीवरी आती हुई भुवनेश्वर कुमार के द्वारा। आप तमाम साथियों का बहुत बहुत स्वागत है इस दूसरी पारी में, जहां 183 रनों का पीछा करने के लिए सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ पंजाब किंग्स की टीम मैदान पर है। इस ओवर की अगली गेंद के साथ भुवनेश्वर दाहिने हाथ से ओवर द विकेट, ये गेंद और एक बार फिर से शानदार गेंदबाजी भुवनेश्वर की। इस बार लेग स्टंप पर गेंद थी, ऑन साइड में फ्लिक करना चाहते थे धवन, बैट पर गेंद टकराई, ऑन साइड में छिटकी, रन लेने के लिए भागे थे, अंडर आर्म थ्रो मिड विकेट से आया, लेकिन तब तक अपने बल्ले को क्रीज के अंदर लाने में कामयाब रहे थे शिखर धवन। 141 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पिछली गेंद भुवनेश्वर कुमार ने फेंकी है, यानी कि अभी भी जान बाकी है भुवनेश्वर में, रफ्तार बची हुई है अभी भी। इस ओवर की अगली गेंद और इस बार फाइनली इस गेंद को शिखर धवन प्लेस करने में कामयाब हुए। देखना होगा बैट से या पैड से, स्क्वायर लेग क्षेत्र में गेंद गई, एक रन पूरा किया और इसी के साथ खाता खुलता हुआ पंजाब किंग्स का इस सिंगल के सहारे। पंजाब किंग्स एक, बिना किसी विकेट के नुकसान के। पांचवीं गेंद पर यह पहला रन आया है शिखर धवन के बल्ले से। भुवनेश्वर कुमार पहले ओवर की पांच गेंदों पर मात्र एक रन। 2017 में पंजाब किंग्स के खिलाफ भुवनेश्वर कुमार ने एक मुकाबले में 5 विकेटें हासिल की थी महज 17 रन देकर के। इस ओवर की आखिरी बॉल के साथ भुवनेश्वर कुमार तैयार, दाहिने हाथ से ओवर द विकेट, यह गेंद बेस्टो के लिए और एक बार फिर से बेहतरीन गेंदबाजी जॉनी बेस्टो को, ज्यादा रूम मिला नहीं वहां पर खेलने के लिए, और ऐसे में जॉनी बेस्टो ने कदमों का इस्तेमाल करना बेहतर समझा, गेंद अवे मोमेंट हुई, बाहर की तरफ निकली और गेंद चली गई विकेट कीपर के दस्ताने में, और इस तरह से ये ओवर समाप्त हुआ भुवनेश्वर कुमार का। जो एक रन आप स्कोरबोर्ड पर देख रहे हैं दोस्तों, वो रन लेग बाई का था, तो ऐसे में ये ओवर भुवनेश्वर कुमार ने मेडन निकाला है, यानी कि इस ओवर में बल्ले से या वाइड नो बॉल के रूप में कोई रन नहीं आया है। तो बेहतरीन शुरुआत भुवनेश्वर कुमार ने करा दी है हैदराबाद की, एक बेहतरीन फिनिश के बाद बल्लेबाजी के, अब गेंदबाज की बढ़िया शुरुआत होती हुई। आप तमाम साथी मिलकर के एक बार वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों, और जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। दूसरे ओवर की गेंदबाजी के साथ कप्तान पैट्रिक कमिंस, पैट कमिंस आ रहे हैं गेंदबाजी करने के लिए। पंजाब एक ओवर एक रन, मोहाली का ये मैदान नया पिच, पैट कमिंस इस पिच पर देख चुके हैं, बल्लेबाजी भी कर चुके हैं, पिच के मिजाज को समझ चुके हैं, अब गेंदबाजी कैसे करेंगे। पहली गेंद के साथ शिखर धवन सामना करते हुए चले पैट कमिंस, ओवर द विकेट, बढ़िया गेंद, अच्छी गेंद से शुरुआत की है, ऑफ स्टंप के बाहर नीचे रहते हुए इस गेंद को ड्राइव किया, कवर्स में कोई रन नहीं। 7 गेंदें हुई हैं, किसी भी बल्लेबाज के खाते में कोई रन नहीं, और ये शिखर धवन ने 6 गेंदें खेली हैं। देवेंद्र सिंह कॉमेंट्री अबाउट, आपकी कॉमेंट्री अबाउट 80 लगती है सर, बहुत शुक्रिया जी, 80 के दशक की कॉमेंट्री आपको लग रही है, उम्मीद करते हैं मजा आ रहा होगा। मनोरथ ढिल्लन भी हाई फाइव दे रहे हैं, विनोद थापन जी हैं बेस्ट ऑफ 50 लगाएंगे कहते हैं, राजा जी हैं, साजिद शब्बीर जी हैं। इसी दरमियान अगली गेंद को सिंगल के लिए खेल दिया बल्लेबाज शिखर धवन ने बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए, ये गेंद ऑफ स्टंप की लाइन में थी, कट करना चाहते थे, गेंद टकराकर पैड्स में आई और ऐसे में मौका था एक रन भागने का। पहला रन बल्ले से, स्कोर हुआ 2 बिना किसी विकेट के नुकसान के। साजिद शब्बीर, मंजीत कुमार मालदार, बहुत दिनों के बाद नजर आ रहे मालदार भाई, स्वागत है आपका हमारे साथ, कदा कदा आपका भी स्वागत है। विनोद थापन जी हैं, आरबी क्रिएट्स भी हैं, आप सभी। मैं तो स्टॉक्स में इन्वेस्ट करूंगी। क्या शिखा, किट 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 किट
शून्य पर बेस्ट हो। अंग्रेजी बल्लेबाज और ऑस्ट्रेलियन गेंदबाज, ये हमेशा की राइवलरी रही है इन दोनों के बीच। ये गेंद क्या होगी ये बल्लेबाज जानते हैं। अगला बॉल, बढ़िया गेंद, पैट कमिंस ने अपने कद का फायदा उठाते हुए इस गेंद को इस्तेमाल किया और ये गेंद ऑफ स्टंप के बाहर। उछाल भरी गेंद, उंगलियां फेरी, टप्पा खाने के बाद गेंद अप्रत्याशित रूप से उछली बल्ले के ऊपर से विकेट कीपर के दस्ताने। पंजाब का स्कोर 2 बिना किसी विकेट के नुकसान के 1.3 ओवर की गेंदबाजी के बाद। पंजाब और हैदराबाद के बीच ये मुकाबला मोहाली के नए मैदान पर मुल्लनपुर के मैदान पर खेला जा रहा है और इस मुकाबले में पंजाब को 183 रन बनाकर ये मुकाबला जीतना है। अगर ये मुकाबला जीतना है 183 बनाने होंगे। फिलहाल ओवर की अगली गेंद के साथ गेंदबाज चले और इस मरतबा जॉनी बेस्टो को क्लीन बॉल कर दिया। हियर कम्स द राइवलरी, ऑफ स्टंप को ले उड़ी गेंद, क्रॉस बैटेड हिट लगाना चाहते थे एंड पैट कमिंस आसमानों पर उड़ते हुए 141 की रफ्तार, पिछली गेंद 126 की बाउंसर और यहां पर पंजाब के बेस्ट हो एक बार फिर से बोल्ड होकर वापस जाते हुए सस्ते में निपट गए। जॉनी बेस्टो शून्य पर आउट हो गए और पंजाब को बड़ा धचका, किंग्स को बड़ा धचका। पैट्रिक कमिंस इस पिच पर महारत हासिल रखते हैं, ऐसे पिचेस पर पैट्रिक कमिंस की तूती बोलती है। ऐसे पिचेस पर पैट्रिक कमिंस को खेलना बिल्कुल मुश्किल होगा। ऐसे पिचेस पर पैट्रिक कमिंस हर बार गेंदबाजी करना चाहेंगे जब जब वो भारत आएंगे। पंजाब 2-1 विकेट के नुकसान पर 1.4 ओवर की गेंदबाजी के बाद जॉनी बेस्टो का विकेट ले लिया है पैट कमिंस ने। एक ऑस्ट्रेलियन ने एक इंग्लिस्तानी बल्लेबाज को आउट कर लिया। प्रज्वल पुदाशनी जी हमारे साथ हैं, अबरार अहमद हैं, साजिद शब्बीर हैं। चल रहा है पंजाब 2 रनों पर अपनी एक विकेट गंवा चुकी है 1.4 ओवर्स 2-1 विकेट के नुकसान पर। ओवर की 5वीं गेंद के साथ पैट कमिंस अपने बॉलिंग के निशान पर तैयार नए बल्लेबाज के लिए और परप सिमरन सिंह को इंपैक्ट प्लेयर की शक्ल में, भूमिका में अवसर मिल गया है बल्लेबाजी करने का। अर्शदीप को वो रिप्लेस कर रहे हैं। परप सिमरन सिंह के सामने इस वक्त पैट कमिंस की गेंदबाजी है। सिमरन सिंह, परप सिमरन सिंह एक खतरनाक बल्लेबाज है, आक्रामक शैली के है, जारहाना फितरत है उनकी बल्लेबाजी में और ऐसे में क्या उस फितरत का की तर्ज आज उनकी बल्लेबाजी नजर आएगी। इस ओवर की 5वीं गेंद, बढ़िया गेंद, पैट कमिंस ने इस बार ऑफ स्टंप की लाइन में उछलती हुई तेज रफ्तार गेंद की थी जिसे खेलना चाह पॉइंट की तरफ, गेंद बल्ले के ऊपर टकरा कर पॉइंट की तरफ गई, कोई रन नहीं। शानदार गेंदबाजी पैट कमिंस की, हिट द डेक बॉलर हैं और गति के साथ गेंदबाजी करते हैं, वॉबल सीम गेंदबाजी करते हैं। गेंद टप्पा खाकर तेजी से अंदर तेजी से बाहर होती है, वॉबल करती हुई डगमगाती हुई गेंदें और ये गेंद ऑफ स्टंप और मिडिल स्टंप के बीच में जाकर टकराई थी जब बेस्टो आउट हुए थे। ओवर की आखिरी गेंद, बढ़िया गेंद, पैट कमिंस ने एक बार फिर से परप सिमरन सिंह को इस गेंद पर हैरत में डाल दिया, बैक ऑफ एलन डिलीवरी जिसको रोकने के अलावा कोई चारा नहीं। पंजाब 2 ओवर्स के बाद 2-1 विकेट के नुकसान पर 2-2-1 2-1-2 2 रन 1 विकेट 2 ओवर्स के बाद। शिखर धवन 1 पर, परप सिमरन सिंह 0 पर, पैट कमिंस ने 1 ओवर किया, 1 रन दिया, 1 विकेट लिया, 1-1 किया है पैट कमिंस ने। पंजाब को 181 रन 108 गेंदों में बनाने हैं। शिखर धवन अब स्ट्राइक पर होंगे, 1 रन बनाकर बल्लेबाजी करने के लिए तैयार। शिखर धवन बाएं हाथ के बल्लेबाज, सामना करने के लिए तैयार सामने भुवनेश्वर कुमार गेंदबाजी करने के लिए। पंजाब की बेहतर शुरुआत नहीं हुई है, 2 ओवर 2 रन 1 विकेट सेंध मार ली है, ऐसे में के लिए हम लिविंगस्टन भी टीम में शामिल नहीं है। और इस पिच पर जो बहुत धाकड़ बल्लेबाज है उनको तेज बैटिंग करनी होगी। इधर अगली गेंद और इस बार इस गेंद को शिखर धवन ने खेल दिया, गेंद जा रही है बाउंड्री लाइन की ओर और गेंद बाउंड्री के बाहर, 4 रन। कदमों का इस्तेमाल इस बार धवन के द्वारा और गेंद की पिच तक पहुंचते हुए थोड़ा सा इनसाइड आउट और गेंद को निकाल दिया पॉइंट क्षेत्र में 4 रन के लिए और इस चौके के साथ धवन पहुंचे 5 पर और पंजाब का स्कोर 6-1 विकेट के नुकसान पर। फंस कर खेलेंगे तो विकेट कभी ना कभी चली जाएगी। इस पिच पर जो बल्लेबाज अच्छा खेलता हुआ आज दिखाई देगा शुरुआत में ही
इस बात को आप पता लगा सकते हैं कि क्या ये आज फंसने वाले हैं या फिर आज कुछ कमाल करने वाले हैं, क्योंकि हमने जिन बल्लेबाजों को यहाँ रन करते हुए देखा वो शुरुआत से ही रन करने के लिए गए और जो फंसे तो वो फंसे ही रह गए। अगली बॉल भुवनेश्वर की और इस बार इस गेंद को धवन ने प्लेस किया, एक रन दौड़ करके पूरा कर रहे हैं। जब तक इस गेंद को स्क्वायर लेग क्षेत्र में फील्ड किया जाएगा और इस एक रन के साथ धवन पहुंचे अब 6 पर और पंजाब का स्कोर 7 एक विकेट के नुकसान पर। पैट कमिंस ने पिछले ओवर में सिर्फ एक रन दिया और क्लीन बोल्ड किया बल्लेबाज जॉनी बेस्टो को, और जॉनी बेस्टो का हॉरिबल फॉर्म जारी है, बहुत ही खराब फॉर्म इस वक्त चल रहा है और पंजाब को मुझे लगता है सोचना पड़ेगा, क्योंकि दोनों ओपनर्स अगर एक जैसा खेलेंगे एक जैसा चलेंगे तो इनका हाल भी आरसीबी जैसा ही रहेगा। अगर चलें तो स्ट्राइक रेट ज्यादा नहीं, वहां भी वही हाल है, ना चलें तो बिल्कुल ना चलें, वहां भी यही हाल है। प्रभसिमरन सिंह एक बेहतर विकल्प है ओपनिंग के तौर पर। अगली गेंद डॉट डिलीवरी भुवनेश्वर कुमार की, ऑफ स्टंप पर यह गेंद थी, ड्राइव करने के लिए गए, गेंद बल्ले पर टकरा करके बिल्कुल पैड पर उलझकर वहीं ठहर गई और ऐसे में कोई रन बनाने का मौका नहीं प्रभसिमरन सिंह के पास। प्रभसिमरन सिंह चार्ज करने की कोशिश कर रहे हैं, कदमों में हरकत है और थोड़ा सा बॉलर को अव्यवस्थित करने की कोशिश करते हुए, थोड़ा सा अनसेटल करने की कोशिश कर रहे हैं बल्लेबाज प्रभसिमरन सिंह। स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन पर है, बैकवर्ड पॉइंट बाउंड्री लाइन पर है। दाहिने हाथ से ओवर द विकेट भुवनेश्वर की अगली गेंद और एक बार फिर से बेहतरीन गेंदबाजी भुवनेश्वर की, कदमों का इस्तेमाल किया था लेकिन लेंथ कम कर दी इस बार भुवनेश्वर ने और गेंद बल्ले पर टकराने के बाद मिड ऑन पर गई, कंप्लीटली मिस टाइम किया इस स्ट्रोक को प्रभसिमरन सिंह ने। पंजाब 7 एक विकेट के नुकसान पर, तीसरा ओवर पारी का चल रहा है। भुवनेश्वर कुमार अपना दूसरा ओवर डाल रहे हैं, महज 5 रन उन्होंने खर्च किए हैं। इस ओवर की 5वीं बॉल और इस बार इस गेंद को प्रभसिमरन सिंह ने उछाल दिया इनफील्ड के ऊपर से और गेंद बाउंड्री लाइन के बाहर, इस बार 4 रन के लिए। लॉन्ग ऑन पर कोई फील्डर नहीं है, ज्यादातर फील्डर्स 30 गज के दायरे के अंदर हैं और ऐसे में 30 गज के दायरे के ऊपर से उछाल कर खेला प्रभसिमरन ने और एक टप्पा खाने के बाद गेंद लॉन्ग ऑन बाउंड्री के बाहर 4 रन के लिए। प्रभसिमरन सिंह के बल्ले से यह पहला स्कोरिंग शॉट, खाता खुला प्रभसिमरन का। पंजाब 11 एक विकेट के नुकसान पर। अगली गेंद भुवनेश्वर की और एक बार फिर से इस गेंद पर चार्ज किया, हवा में गेंद, क्या गेंद बाउंड्री के बाहर जाएगी या खड़ी हो गई है, गेंद खड़ी हुई है पॉइंट की तरफ, पीछे की तरफ भागते हुए क्या जबरदस्त कैच पकड़ा है वहां पर नीतीश रेड्डी ने और इस तरह से दूसरा विकेट पंजाब का महज 11 की रन संख्या पर जाता हुआ। भुवनेश्वर कुमार भी सफलता का स्वाद चखते हुए अपने दूसरे ओवर की अंतिम गेंद पर। पंजाब का कॉन्फिडेंस इस वक्त डगमगाया हुआ नजर आ रहा है। इस मरतबा लेंथ बदली, लाइन बदली, गेंद को ऑफ स्टंप के थोड़ा बाहर कर दिया और ऐसे में इस गेंद को चार्ज करते हुए गेंद जब बल्ले पर टकराई तो बाहर की तरफ गेंद निकल रही थी, शेप ले रही थी और ये गेंद बल्ले का किनारा लेकर पॉइंट की ऊपर उड़ी, जिसको उल्टे कदमों नीतीश रेड्डी ने एक शानदार कैच की शक्ल में कंप्लीट किया। 2-3 ओवर्स के बाद 11-2 विकेटों के नुकसान पर पंजाब किंग्स का स्कोर है और भूमि ने 2 ओवर्स में 9 रन देकर एक सफलता हासिल की है। दोनों ओपनिंग गेंदबाजों ने 3 ओवर्स में 2 विकेटें हासिल कर ली हैं। पंजाब की बेहतर शुरुआत नहीं हो पाई है। 172 रन 102 गेंदों में चाहिए, 10 का रिक्वायर्ड रेट है। भूमि को 1 विकेट, कमिंस को 1 विकेट और ऐसे में पंजाब 3 ओवर्स में मात्र 11 रन और 2 विकेटें अपनी लूज कर चुकी है। पंजाब अपने घरेलू मैदान पर खेल रही है और एक बार फिर से पैट कमिंस का सामना। नए बल्लेबाज सैम करन है, स्ट्राइक पर शिखर धवन बल्लेबाजी करने के लिए तैयार, 6 रन बनाकर स्ट्राइक लेने के लिए तैयार। 178 पारियां, 133 की स्ट्राइक रेट है, 2971 रन बनाए हैं बल्लेबाज ने और वो नॉन स्ट्राइक गेंद पर होंगे, स्ट्राइक पर होंगे धवन। सामना करेंगे पैट कमिंस का, पहली गेंद के साथ पैट कमिंस चले, बढ़िया गेंद पैट कमिंस ने शिखर धवन को कप्तान टू कप्तान, बढ़िया गेंदबाजी करते हुए पैट कमिंस ने राउंड द विकेट बाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए गेंद की थी। ऑफ स्टंप की लाइन में फुल पिच गेंद, बैक टू द बॉलर ड्राइव किया, कोई रन। 139 किलोमीटर की रफ्तार, हैदराबाद के गेंदबाजों ने इस पिच का इस्तेमाल कर लिया है और इस पिच पर भुवी की चालाकी और पैट कमिंस की
इनटू द विकेट बॉलिंग। क्या पंजाब को बड़े कम रनों पर रोकने वाली। अगला बॉल इस गेंद को प्लेस कर दिया सिंगल के लिए, गेंद जाते हुए कवर्स में दौड़ती हुई एक रन के लिए। शिखर धवन ने इस गेंद को उड़ाकर मारने की कोशिश की थी लेकिन गेंद को बैकवर्ड पॉइंट पर फील किया गया, एक रन लेने का मौका। पंजाब 12 दो विकेटों के नुकसान पर 3.2 ओवर्स की गेंदबाजी के बाद। सभी साथी जो अभी हमें ज्वाइन कर चुके हैं इस मुकाबले का लुत्फ ले रहे हैं, दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सब्सक्राइब करते हैं लाइक करते हैं तो हमें थोड़ा मजबूती मिलती है, थोड़ा हौसला मिलता है। ओवर की तीसरी गेंद के साथ गेंदबाज तैयार पैट कमिंस, सामने सैम करन, बाएं हाथ के बल्लेबाज, एक बार फिर से एक अंग्रेजी बल्लेबाज और एक ऑस्ट्रेलियन गेंदबाज, आपने सामने इस गेंद को प्लेस कर दिया बाएं हाथ के बल्लेबाज ने, सिंगल मिलता हुआ सैम करन को। सैम करन ने अपनी इनिंग की शुरुआत की है, आगाज कर लिया है, आरंभ कर लिया है, प्रारंभ कर लिया है 142 की रफ्तार। पैट कमिंस अपने दूसरे ओवर में है, 1.3 ओवर, 3 रन और 1 विकेट। यह चौथा ओवर चल रहा है, पंजाब ने मात्र 13 रन बनाए हैं, 2 विकेटें गवाई हैं। शिखर धवन स्ट्राइक पर 7 रन बनाकर, सामने पैट कमिंस गेंदबाजी करने के लिए अपने बॉलिंग के निशान से चलेंगे और इस मरतबा शिखर धवन स्ट्राइक पर, बाएं हाथ के बल्लेबाज ने इस गेंद को खेलना तो चाहते थे बड़ा लेकिन मिलेगा सिर्फ सिंगल। ऑफ स्टंप की लाइन में फुल पिच डिलीवरी थी, ड्राइव के लिए गए थे, किनारा लेकर गेंद थर्ड बैंड की तरफ दौड़ी, एक रन दौड़कर पूरा किया था बल्लेबाज ने। पंजाब का स्कोर 14 दो विकेटों के नुकसान पर 3.4 ओवर्स की गेंदबाजी के बाद। इन 14 रनों में 2 चौके भी पड़े हैं, क्रो म्यूचुअल फंड ने इंडिया का पहला निफ्टी टोटल मार्केट इंडेक्स फंड लॉन्च किया है। न्यूज में तो आपने सुना ही होगा दैट इंडिया इज द वर्ल्ड्स 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी। और कैसे? बिकॉज़ इंडियाज़ जीडीपी इज ऑन द राइज। और हाउ कैन वी फॉरगेट हमारा हिस्टोरिक मून लैंडिंग। जहां भी देखो इंडिया आगे बढ़ रहा है, तो हम क्यों नहीं। इसलिए ग्रो म्यूचुअल फंड लेकर 140 की। पैट कमिंस को गेंदबाजी करते हुए इस पिच पर यकीनन आनंद आ रहा है। गेंद की लेंथ लगातार चेंज कर रहे हैं, हर गेंद पर एक अलग लेंथ, एक अलग रफ्तार और बल्लेबाज हैरान और परेशान। 3.5 ओवर, 14 दो विकेटों के नुकसान पर। फाइनल बाउंड्री पर, थर्ड मैन बाउंड्री पर, दो खिलाड़ी बाउंड्री पर। ओवर की आखिरी गेंद सैम करन के लिए और एक मरतबा फिर उमदा गेंद, ऑफ स्टंप की लाइन, खींची हुई गेंद, ऑन साइड में खेला, कोई रन नहीं। 4 ओवर्स के बाद पंजाब सिर्फ 14 दो विकेटों के नुकसान पर। पैट कमिंस 2 ओवर 4 रन 1 विकेट, क्या शुरुआत की है। पंजाब के बल्लेबाज सोच रहे हैं कि करें तो करें क्या, खेलें तो खेलें क्या, समझ में नहीं आ रहा है। और टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी भी ली है पंजाब ने इस पिच पर। हमारे साथ राजेश गुप्ता जी हैं, राजेश चौधरी, रशा मोहिब बिश्वास जी हैं, कह रहे पंजाब तो गए हो, प्रकाश सोलंकी जी हैं, हाय ब्रो, कृष्णा शेट्टी, टाइगर अरुण भाई, आरिफ खान भी हमारे साथ हैं, फुटबॉल जी हैं, पिंटू कुमार जी हैं। अगले ओवर की शुरुआत, पहली गेंद भुवनेश्वर की, इस गेंद को प्लेस कर दिया गैप में, पहला रन तेजी से, दूसरे गेंद पलट गए पंजाब के बल्लेबाज कप्तान शिखर धवन और इत्मीनान से 2 रन पूरे करते हुए स्कोर पहुंचा 16 दो विकेटों के नुकसान पर। लेकिन 4.1 ओवर यानी 25 गेंदों में 16 रन दो विकेटों के नुकसान पर। दोस्तों हमारे साथ 20,000 साथी इस वक्त जुड़े हुए हैं हमारी लेटेस्ट स्ट्रीम पर और लाइक से सिर्फ 800। एक बार अगर दिल दिखाएं तो हम सीधा 10,000 के पार चले जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो पर लाइक की गिनती बढ़ाते रहें और सब्सक्राइब भी करते रहें। इस मुकाबले पर में पंजाब का हथौड़ा चलना अभी बाकी है। अगर आज देखें पोलिंग जो अब तक हमने जो लगाया था उसमें 62% हमारे साथियों का कहना है कि पंजाब जीतेगा और 38% हमारे दोस्तों का कहना है कि हैदराबाद जीतेगा। तो क्या आज ज्यादा वोट पाने वाली टीम फिर हार जाएगी। इस बीच अगली गेंद और इस बार धवन ने इस गेंद को गैप में प्लेस किया, बेहतरीन प्लेसमेंट, विकेट कीपर और शॉर्ट थर्डमैन के बीच में हवा में गेंद थी थोड़ी देर तक और यहां पर क्या ये कैच ड्रॉप हुआ है समद के द्वारा, हाथों में लगभग ये गेंद आ रही थी लेकिन न जाने किस सोच में गुमसुम नजर आ रहे थे वहां पर कि कैच ड्रॉप कर दिया बल्लेबाज शिखर धवन का अब्दुल समद ने। 20 पंजाब 2 विकेट के नुकसान पर। गाइड तो अच्छा किया था
बट जो गैप है उसको नहीं तलाश कर पाए थे। इस ओवर की अगली बॉल और इस बार इस गेंद को जो कि ऑफ स्टंप के सामने थी, सुरक्षात्मक ढंग से खेला बल्लेबाज ने, रन बनाने का कोई मौका नहीं। धवन को एक जीवन दान मिला है 14 रन के व्यक्तिगत स्कोर पर बैटिंग करते हुए। शॉर्ट थर्ड मैन पर एक स्ट्रेट फॉरवर्ड कैच जो कि लिया जाना चाहिए था, हर सूरत में लिया जाना चाहिए था, वो कैच ड्रॉप हुआ है। इस ओवर की अगली गेंद के साथ चले गेंदबाज और यहां पर शिखर धवन आउट। ज्यादा देर के मेहमान नहीं रहे धवन, कदमों का इस्तेमाल किया था, विकेट कीपर ने पलक झपकते स्टंप से गिल्लियां बिखेर दी। क्या जबरदस्त विकेट कीपिंग हेनरिक क्लासन की। भुवनेश्वर कुमार एक फास्ट बॉलर के खिलाफ स्टंप से चिपक कर विकेट कीपिंग कर रहे थे, हेनरिक क्लासन, कदमों का इस्तेमाल किया धवन ने और धवन पूरी तरह से इस गेंद की लाइन को बीट कर गए और सीधे चली गई गेंद विकेट कीपर के ग्लव्स में और विकेट कीपर ने कोई गलती नहीं की। गेंद को एकत्र करते ही स्टंप से गिल्लियां बिखेरी। एब्सोल्युटली ब्रिलियंट स्टंपिंग बाय हेनरिक क्लासन एंड द इनिंग्स कम टू एन एंड फॉर शिखर धवन। 14 पर जीवन दान मिला था, 14 पर ही जिंदगी ले ली भी गई। पंजाब नु की हो गया पापा जी, की हो गया पंजाब ने बैटिंग की? ये तो देखिए, ये तो होना ही था। देखिए जिस तरह की ये पिच थी और जिस तरह से हमने आज बल्लेबाजी देखी हैदराबाद की, वो तो हैदराबाद का ब्रिलियंस था कि उन्होंने आखिर में आखिरी 10 ओवर में 116 रन जोड़े। तो पहले हैदराबाद भी स्ट्रगल कर रहा था और यही बात है क्योंकि हैदराबाद की बैटिंग लाइनअप बहुत लंबी है तो ऐसे में इसका फायदा सनराइजर्स हैदराबाद को होता हुआ नजर आया। एक सुपर चैट हमारे जोहर जैतपुर वाला भाई ने भेजा है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जोहर जैतपुर वाला। फिलहाल अगली बॉल ऑफ स्टंप के बाहर, इस गेंद को खेलने की कोशिश में सिकंदर रजा बीट हुए, गेंद गई विकेट कीपर के दस्ताने में। 20 रन 3 विकेट के नुकसान पर पंजाब का स्कोर है। पांचवां ओवर पारी का चल रहा है, सिकंदर रजा शून्य पर और सैम करन एक रन बनाकर बैटिंग कर रहे हैं। भुवनेश्वर कुमार ने दो सफलताएं दिला दी हैं अपनी टीम को, एक विकेट कप्तान पैट्रिक कमिंस को मिला है। इस ओवर की अंतिम गेंद और एक बार फिर से बेहतरीन गेंदबाजी भुवनेश्वर की। सिकंदर रजा के लिए ये गेंद ऑफर मिडल स्टंप पर टप्पा खा करके अंदर की तरफ आ रही थी, ऑन साइड में मिड ऑन पर दबाया गेंद को, फील्डर वहां मौजूद, रन बनाने का कोई मौका नहीं। और इसके साथ ही पांच ओवर के बाद पंजाब 20-3 विकेट के नुकसान पर, सिकंदर रजा शून्य पर और एक रन बना करके सैम करन बल्लेबाजी कर रहे हैं। हालांकि आसिम कह रहे हैं कि पंजाब की बैटिंग को भी हल्के में मत लेना, यहां भी बैटिंग बहुत लंबी है। शशांक हैं, आशुतोष हैं, जितेश हैं और हरप्रीत बराड़ हैं और पटेल भी बैटिंग कर लेते हैं तो बैटिंग काफी है इधर भी। मृणमय दास महापात्रा हमारे साथ जुड़े हुए, बहुत बहुत स्वागत है। राजा भी हमारे साथ हैं, राहुल कुमार राव जी हैं, ममता मुद्गल जी, सुवर्णा विश्वास जी हमारे साथ, सूरज गुर्जर जी हैं और मोहम्मद उमर फारूक भी हैं। बहुत बहुत स्वागत आप सभी का। आप तमाम साथी मिलकर के एक बार वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों, और जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। गोविंद कुमार कह रहे थे कि शिखर धवन 50 मारेगा भाई, 14 रन बनाकर वो आउट हो गए। नेवर की शुरुआत हो रही है, टी नटराजन बाएं हाथ के तेज गेंदबाज, पहली गेंद डॉट डिलीवरी के साथ शुरुआत की है। सैम करन के लिए ये गेंद, दरअसल गेंद वो डली ही नहीं, ओ ओ ओ ऐसा लगा कि गेंद को बल्लेबाज ने खेला बट गेंद दरअसल छूट गई थी, डेड बॉल का इशारा अंपायर का आता हुआ और ऐसे में दोबारा अपने बॉलिंग मार्क पर जाते हुए गेंदबाज टी नटराजन। टी नटराजन बाएं हाथ के तेज गेंदबाज इस वक्त गेंदबाजी के मोर्चे पर हैं और अब तक जो गेंदबाजी हुई। मैं तो म्यूचुअल फंड्स पे लगाऊंगा। क्या मितेश, किटकिट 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 किट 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 किट
ये किटकिट हटाइए, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करना हो तो अब स्टॉक्स पे आइए, टॉप फंड्स के लिए अब स्टॉक्स, कट द किटकिट, गेट इन द मार्केट. Mutual funds are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing. यहाँ ओवर पिच गेंदे करेंगे तो पिट जाएंगे. अगली गेंद और इस बार अच्छी वापसी डी नटराजन की. थोड़ी सी खिंची हुई गेंद थी, इस गेंद को मिड ऑन पर खेला, रन बनाने का कोई मौका नहीं. इस पिच पर या किसी भी दुनिया की स्लो पिच पर अगर ओवर पिच गेंद आती है तो मेरा ख्याल है कि उस गेंद पर चौका या छक्का मारना बड़ा आसान हो जाता है, क्योंकि गेंद और बल्ले के बीच में ज्यादा फासला नहीं होता. और ऐसे में थोड़ा भी आपने लेट खेला, टाइम किया और गैप निकाल लिया तो चौका मिल जाता है. बट जो खिंची हुई गेंदें होती है वो बड़ा मुश्किल हो जाती हैं. अगली गेंद और इस बार इस गेंद को सैम करन ने हवा में उछाल कर खेला है. गेंद हवा में लेकिन फील्डर थोड़ा सा दूर, और ऐसे में मिड ऑन के फील्डर के सर के ऊपर से खेल करके दो रन ले लिए सैम करन ने. और इन दो रनों के साथ करन पहुंचे 7 पर और पंजाब का स्कोर 26 रन 3 विकेट के नुकसान पर. छठा ओवर पारी का चल रहा है. टी नटराजन अपना पहला ओवर डाल रहे हैं. 3 गेंदों पर 6 रन उन्होंने खर्च किए हैं. पहली बॉल पर चौका लगा था. इस ओवर की चौथी गेंद के साथ टी नटराजन, सामने सैम करन. सैम करन को आज एक सूत्रधार बनना होगा इस पारी में अगर पंजाब की टीम कुछ करना चाहती है. अगली बॉल और इस बार फिर से खिंची हुई गेंद टी नटराजन की, और इस गेंद को खेलने की कोशिश में वहां पर बल्लेबाज मिस टाइम स्ट्रोक खेल बैठे कवर्स के दिशा में, और कवर्स के फील्डर ने गेंद को रोका, रन बनाने का कोई मौका नहीं. गुड लेंथ, शॉर्ट ऑफ गुड लेंथ गेंदें इस पिच पर बड़ी कारगर हैं, और वही करने की कोशिश अपने पहले ही ओवर में अपनी जो लेंथ है उसको तलाश ली है टी नटराजन ने, और उसका फायदा भी मिल रहा है. उनको डॉट गेंदें आ रही हैं, हालांकि पावर प्ले चल रहा है. इस ओवर की पांचवी बॉल के साथ टी नटराजन, सामने है बल्लेबाज सैम करन. बाएं हाथ से ओवर द विकेट दौड़ना शुरू किया ये गेंद, और इस बार एक बार फिर से बढ़िया गेंदबाजी टी नटराजन. ऑफ स्टंप के बाहर इस बार थोड़ी ज्यादा ही शॉर्ट गेंद कराई, स्क्वायर कट करने की कोशिश, लेकिन रफ्तार से इस बार चकमा खा गए बल्लेबाज सैम करन, और ऐसे में गेंद बल्ले पर टकराने के बाद कवर्स की दिशा में गई. रन बनाने का फिर से कोई मौका नहीं. पंजाब की टीम के ऊपर भारी पड़ रही है हैदराबाद की टीम, इसमें कोई दो राय नहीं है. पहले बल्लेबाजी से भारी पड़ी, हालांकि पंजाब ने ज्यादातर जो फेजेस रहे उसमें अपनी डोमिनेंस दिखाई, लेकिन कुछ कुछ ऐसे मौके आए जहां हैदराबाद ने डोमिनेट किया, और बड़ा अच्छा डोमिनेट किया, और वो फर्क डाल गया. इस ओवर की अंतिम गेंद, और इस अंतिम गेंद पर सिंगल मिल जाएगा सैम करन को, जब तक गेंद को फील्ड किया जाएगा पॉइंट बाउंड्री लाइन के आसपास. और ऐसे में 6 ओवर का खेल अब समाप्त हुआ है. 6 ओवरों के बाद हैदराबाद के खिलाफ पंजाब 27 3 विकेट के नुकसान पर. सैम करन है 9 गेंदों पर 8 रन पर, और सिकंदर रजा ने 2 गेंदें खेली हैं लेकिन अपना खाता नहीं खोल पाए हैं. 84 गेंदें बची हुई हैं, 156 रनों की आवश्यकता अभी भी है इस मुकाबले को जीतने के लिए सनराइजर्स हैदराबाद को. सूरज गुर्जर जी हमारे साथ हैं, कह रहे एक तो गेंदबाजों ने इतने रन बनवा दिए और अब बल्लेबाजी भी बेकार. हाँ बिल्कुल, ये बात तो है. बल्लेबाजी दरअसल बेकार नहीं, मैं कहूँगा समझ नहीं पा रहे हैं पिच को. अर्जुन सिंह हमारे साथ हैं, दीपक कड़की जी हैं, निशा नेगी जी हमारे साथ हैं, दीपक कड़की भी हमारे साथ हैं, कैरी लाइव फैन पेज हैं, अच्छा स्वाधीन दस्ता भी हमारे साथ हैं, और वासु कुमार भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मार्मिक पराशर भी हैं, जहीर उद्दीन भी हैं, महेंद्र पुन मागर जी हैं, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का. हार्ट टच शायरी भी हमारे साथ है. आप तमाम साथी मिलकर के एक बार वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों, अगर लाइक नहीं किया है तो, और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें. ये मुकाबला दरअसल अभी भी पंजाब के हाथ से फिसला हुआ नहीं माना जाना चाहिए, क्योंकि असली बल्लेबाजी जो इस टीम के लिए की गई है वो टॉप ऑर्डर के द्वारा नहीं की गई है अब तक इस टूर्नामेंट में, वो की गई है नीचे के बल्लेबाजों के द्वारा. जितेश शर्मा, शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा, ये 3 बड़े बल्लेबाज अभी आने बाकी हैं जो इस टूर्नामेंट में चले हैं उनके लिए. तो अभी भी इस मुकाबले में पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त. जी हाँ बिल्कुल, पिक्चर बाकी है. और इस वक्त 7वें ओवर की शुरुआत करने के लिए नीतीश कुमार रेड्डी गेंदबाजी करेंगे. मीडियम फास्ट बॉलर हैं, पहला ओवर लेकर आ रहे हैं अपने कोटे का टीम का 7वां ओवर. 6 ओवर में 27 बनाए पंजाब ने पहली गेंद, और पहली गेंद पर हमला कर दिया सैम करन ने. गेंद बाउंड्री के बाहर 4 रन. नीतीश रेड्डी की शॉर्ट ऑफ लेंथ डिलीवरी एक जेंटल मीडियम पेसर और मिड विकेट के इलाके में
गेंद को उड़ा कर दे मारा चार रनों के लिए। स्लॉट में गेंद थी, रेड्डी शॉर्ट पिच गेंद कर बैठे, उतनी रफ्तार नहीं है, उतना पैनापन नहीं है और गेंद को चार रनों के लिए खेल दिया। दो मिनट में क्या मिलता है? किश्त पे इंस्टेंट पर्सनल लोन मिलता है। किश्त पे प्लान करो अपनी स्ट्रेटजी। किश्त पे इंस्टेंट पर्सनल। नीतीश कुमार रेड्डी सामने सैम करन, इस मर्तबा अच्छी गेंद थी, इस बार कंधे का इस्तेमाल किया और इस गेंद को चतुराई के साथ ऑफ स्टंप की लाइन में तेजी से डिलीवर किया, थोड़ी रफ्तार में इस मर्तबा कहते हैं कि तेजी आई। 139 किलोमीटर रेड्डी के पास पेस है, एक झटका देते हैं और काफी, जी हाँ बिल्कुल, लुक्स जो हैं वो चौड़े कंधे खूबसूरत नजर आते हैं, बाकी नौजवान नजर आते हैं और बढ़िया बल्लेबाजी भी की है, बढ़िया बाल कलर हुए आज के, बिल्कुल यो ब्रो टाइप नजर आ रहे हैं नीतीश रेड्डी, हालांकि नाम नीतीश कुमार रेड्डी है नाम बड़े पुराने जमाने वाला है, लेकिन इसमें उस बिल्कुल उनकी गलती नहीं है, पेरेंट्स ने क्या किया। ओवर की अगली गेंद, ऑफ स्टंप के बाहर इस गेंद को मिड विकेट की तरफ खेला, एक रन के लिए ऑन साइड में खेला, बढ़िया गेंदबाजी। 136, 139, 130, ये तीन गेंदें की हैं रेड्डी ने, पांच रन इस ओवर से, तीन गेंदें आई हैं। रेड्डी ने आज बल्लेबाजी भी बड़ी उम्दा की है, ये 151 रनों की जरूरत, 81 गेंदों में पंजाब किंग्स के पास बल्लेबाजी है और टिक कर खेलना होगा। रजा यानी सिकंदर रजा जो इकलौते खिलाड़ी हैं जिम्बाब्वे के, मतलब कहने को जिम्बाब्वे के हैं, ओरिजिनली जिम्बाब्वे के तो है नहीं, एक माइग्रेंट हैं जिम्बाब्वे के वो भी, लेकिन अभी तक कुछ खास नहीं कर सके। अगला बॉल, अच्छा बॉल विकेटों में आता हुआ, तेज रफ्तार गेंद और इस गेंद को बैक टू द बॉलर पंच किया, कोई रन नहीं। रेड्डी का कद भी अच्छा है, अच्छा एक्शन है, आखिर में गेंद को लाकर अपनी कमर पर तेज बल देकर गेंद को एक झटका सा देते हैं कंधे को और आखिर में एकदम से अपनी तमाम एनर्जी को रिलीज करते हैं, तेज गेंदबाज का ये तरीका है। बहुत हद तक अगर आपने इंग्लैंड के वोक्स को गेंदबाजी करते हुए देखा हो, उस तरह से गेंदबाजी करते हैं। ओवर की अगली गेंद और इस बार सिकंदर रजा ने इस गेंद पर हमला किया, पहला रन अपने खाते में बाउंड्री की शक्ल में, ऑफ स्टंप के बाहर बल्ला चलाया, किनारा लेती हुई गेंद थर्ड मैन के इलाके में चार रनों के लिए। चीकी स्ट्रीकी, नॉट ए कन्विंसिंग वे टू गेट ऑफ द मार्क, बट स्टिल अ बाउंड्री और ऐसे में दूसरा चौका इस ओवर का आता हुआ। 9 रन इस ओवर से आए हैं, सातवां ओवर, स्कोर 36, 3 विकेट के नुकसान पर। खराब गेंद बिल्कुल नहीं थी, सिकंदर ने किनारा देकर गेंद को पहुंचाया थर्ड मैन के इलाके में। ओवर की अंतिम गेंद, नीतीश कुमार रेड्डी, ओवर की आखिरी गेंद, सिकंदर स्ट्राइक पर और सिकंदर ने इस बार सिकंदरगिरी दिखा दी, गेंद को पहुंचाया बाउंड्री के बाहर चार रनों के लिए। रजा ने कदमों का इस्तेमाल करते हुए एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से गेंद को उड़ाया और गेंद दो टप्पे के बाद बाउंड्री के बाहर चार रन, 36 से बढ़कर स्कोर 40 सात ओवर के बाद। महंगा ओवर नीतीश रेड्डी का आज, तो इस टीम के पास मयंक मार्कंडे की भी सेवाएं उपलब्ध नहीं है क्योंकि आपने इंपैक्ट प्लेयर के लिए उनका चयन किया था और त्रिपाठी को पहले ही खिला चुके हैं। गेंदबाजी में शहबाज संभवतः अकेले स्पिन गेंदबाज नजर आते हैं 40 पर 3 सात ओवर्स के बाद, हालांकि अभिषेक शर्मा भी लेग ब्रेक लेफ्ट आर्म स्पिन कर देते हैं। सैम करन 13 पर, रजा 8 पर, पंजाब 7 ओवर्स के बाद 40, 78 गेंदों में 143 रनों की जरूरत है। गेंदबाजी करने के लिए, आठवें ओवर की शुरुआत करने के लिए इस वक्त गेंदबाजी में आ रहे हैं जयदेव उनादकर, मीडियम पेस गेंदबाज हैं, कभी तेज गेंदें भी कर लेते हैं लेकिन मोस्टली चेंज ऑफ पेस, गति में परिवर्तन, और पिछले ओवर, पिछले मुकाबले में बेहतरीन गेंदबाजी की थी उनादकर ने और ऐसे में वो आत्मविश्वास के साथ उस गेंद पर जो कि छक्का मारा था आखिरी गेंद पर, पहला बॉल और जैसे ही मैंने कहा छक्का मारा था पहली गेंद पर, छक्का मरवा कर गेंद को बराबर कर दिया, गेम को ऑफ स्टंप के बाहर स्लॉट में गेंद मिड विकेट के ऊपर से आसानी से 126 की रफ्तार, गेंद गई बाउंड्री के बाहर 6 रनों के लिए। स्लॉट में गेंदबाजी, पहली गेंद, सैम करन तैयार थे, बैठे हुए थे ऐसे ही जैसे कबूतर को देखते ही बिल्लियां बैठी रहती हैं, कब निकलें और कब हम झपट्टा मार दें, और वही झपट्टा मार गए, मिड विकेट का छोटा इलाका, 68 मीटर की बाउंड्री, 6 रन।
साम करन इस छक्के के साथ 19 पर पहुंचे। जयदेव मुनादकट के लिए बड़ी मतलब जल्दी बदला वसूल हो गया। एक गेंद खेली थी उन्होंने हैदराबाद की पारी में आखिरी गेंद, और उस पर छक्का मारा था उन्होंने, और अब जब बॉलिंग करने के लिए आए तो पहली गेंद पर छक्का खा बैठे। वाह क्या जबरदस्त कॉन्टेस्ट इस मामले में तो हो गया है। इस ओवर की दूसरी बॉल के साथ जयदेव उनादकट, सामने है बल्लेबाज सैम करन 19 रन बनाकर 13 गेंदों का सामना करने के बाद। सिकंदर रजा 8 पर खेलते हुए, पिछले ओवर में 2 चौके सिकंदर रजा ने जड़ दिए थे, और इस वक्त सैम करन सामना करेंगे जयदेव उनादकट का। बाएं हाथ से ओवर द विकेट दिए गेंद उनादकट की, और इस बार सैम करन ने इस गेंद को निकाल दिया गैप में। एक रन दौड़ करके पूरा कर रहे हैं जब तक इस गेंद को मिड विकेट के इलाके में फील्ड किया जाएगा, और इस एक रन के साथ सैम करन पहुंचे 20 पर और पंजाब 47 3 विकेट के नुकसान पर। एक पार्टनरशिप जो यहां पर बन रही है, ये पार्टनरशिप अगर थोड़ी और बड़ी हो जाए, ये जो 27 रन की साझेदारी इस वक्त दिखाई दे रही है, ये 27 रन अगर 70 रन के रूप में तब्दील हो जाए तो मुझे लगता है कि इस मुकाबले में फाइट के लिए आप तैयार हो जाइए, क्योंकि नीचे बैटिंग बड़ी धमाकेदार है पंजाब के पास। जितेश शर्मा, शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा, तीन ऐसे धाकड़ बल्लेबाज हैं जो गेम का रुख बदलने की क्षमता रखते हैं। जयदेव उनादकट की अगली गेंद सिकंदर रजा के लिए कोण बनाती हुई ये गेंद थी, टप्पा खाने के बाद बाहर की तरफ निकली, और इस गेंद को ऑन साइड में शॉर्ट आर्म पुल मारना चाहते थे, लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में कोई संपर्क नहीं, गेंद चली गई विकेटकीपर हेनरिक क्लासन के दस्ताने में। आज अर्शदीप सिंह ने एक और बाएं हाथ के तेज गेंदबाज बेहतरीन गेंदबाजी की है इस पिच पर, 4 विकेटें हासिल की पंजाब के लिए 29 रन दे करके, और अब इस वक्त जयदेव उनादकट की बारी है। अगली गेंद रजा के लिए, और इस बार रजा ने इस गेंद को खेला गैप में, दौड़ करके एक रन पूरा किया गया जब तक कि इस धीमी रफ्तार की गेंद को फील्ड किया जाता मिड विकेट की दिशा में। हालांकि शॉर्ट मिड विकेट पर यह गेंद रुकनी चाहिए थी, लेकिन रुकी नहीं, पीछे बैकअप था, एक रन से ज्यादा नहीं मिला सिकंदर रजा को। रजा इस सिंगल के साथ पहुंचे 9 पर और पंजाब 48 3 विकेट के नुकसान पर। 8वां ओवर पारी का चल रहा है, 183 रनों का लक्ष्य इस मुकाबले को जीतने के लिए पंजाब किंग्स के सामने है। रनों की रफ्तार 6.26 की, रिक्वायर्ड रेट 10.95 की। अभी भी रिक्वायर्ड रेट कोई बहुत आउट ऑफ कंट्रोल नहीं है, T20 जैसा ही रिक्वायर्ड रेट है। इस ओवर की अगली बॉल के साथ जयदेव उनादकट चले बाएं हाथ से ओवर द विकेट ये गेंद करन के लिए, और इस बार बेहतरीन गेंदबाजी जयदेव उनादकट की, पटकी हुई गेंद थी, शॉर्ट पिच बाउंसर, और अंपायर ने वन बाउंस का इशारा जरूर किया लेकिन वाइड बॉल का इशारा नहीं किया। सैम करन ने बड़ी ललाहित निगाहों से देखा स्क्वायर लेग अंपायर की तरफ कि क्या ये गेंद वो वाइड करार करेंगे, क्या जमीन के समानांतर दोनों बाहों को फैलाएंगे और शाहरुख खान बन जाएंगे, लेकिन बड़े निराश नजर आए सैम करन जब अंपायर ने अपने कंधे को छूते हुए कहा वन बाउंसर। 49 से 3 विकेट के नुकसान पर पंजाब। इस ओवर की अंतिम गेंद पर सिंगल, और इसी के साथ ओवर समाप्त हुआ जयदेव उनादकट का। पहले ओवर में उनादकट ने 9 रन खर्च किए, सैम करन है 21 पर और सिकंदर रजा 9 रन बनाकर खेलते हुए, पंजाब 8 ओवर के बाद 49-3 खिलाड़ियों के नुकसान पर। 8 ओवर्स के बाद 49-3 विकेटों के नुकसान पर इस मुकाबले में पंजाब किंग्स भी बनी हुई है। अब 6 रन पर ओवर के हिसाब से स्कोर कर रही है पंजाब किंग्स। हमारे साथ बड़े साथी जुड़े हुए हैं और कमेंट भी लगातार बड़ी तेज़ी से दौड़ रहे हैं। राजस्थानी गर्ल भी हैं, राजा जी हैं, आपका भी स्वागत है। दिनेश जी हैं हमारे साथ कमेंट सेक्शन में, जब्बार जी भी हैं, प्रेमी जी भी हैं, नासिर जी हैं, ललित यादव जी हैं, ललन जी हैं, क्या हाल ललन भैया, मुनीर भाई भी हैं। मुनीर भाई आपको बहुत मुबारक हो, अभी तो दिल्ली में चांद नहीं निकला है, और ऐसे में दिल्ली में और हिंदुस्तान में 11 तारीख को ईद मनाई जाएगी। सोनू प्रकाश भी हैं, नमस्कार सर, मेरा नाम सोनू प्रकाश है, हम फलौदी नियंत्रण संस्थान से आपकी कॉमेडी सुन रहे हैं। सोनू भाई आपका बहुत स्वागत है, वेलकम है जी। अमन भी हमारे साथ हैं, आपको बहुत चांद मुबारक हो मुनीर भाई। अमन भी हैं, 22,000 हो, लाइक कर दो लोगों, बिल्कुल जी साथियों लाइक कर दें। मैं भी शशरफ भी हमारे साथ हैं, कह रही है कि पंजाब किंग्स जीतेगा, RCB जैसा नहीं हाल होगा। चले जी, और देव कुमार जी हैं, बाबर शरीफ
भी हमारे साथ हैं, हमारे साथ गोथार विलोक भी हैं, महावीर सिंह चरण जी हैं, निर्भय तोमर भी हैं, आपका भी बहुत स्वागत है जी। नासिर मंसूरी जी हैं, बहुत शुक्रिया जी नासिर भाई। मोहम्मद मुदस्सिर जी हैं, रामाश्रय यादव जी हैं, दोहा कतर से स्वागत है रामाश्रय भाई। आरिफ सिराज भी हैं और ये सऊदी अरब से देख रहे हैं और बहुत वेलकम है जी आपका। कामरान खान पाकिस्तान से हमारे साथ हैं, वेलकम है जी। मोहम्मद मुदस्सिर जी हैं, राजू जी हैं, ठाकुर दीपक जी हैं, कैलाश सिंह जी हैं हमारे साथ, कृष्णा शेट्टी जी हैं, मोहम्मद वसी जी हैं, अजय कुमार जी हैं। आप सभी साथियों का एक बार फिर से बहुत वेलकम है, इस्तकबाल है, सत श्री अकाल है, प्रणाम है, सलाम है, जहाँ भी आप दुनिया में हमें सुन रहे हैं। इकबाल स्पोर्ट्स का अभिवादन स्वीकार करें, हमारी तरफ से इस मुकाबले में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे कमेंट सेक्शन में दोस्तों की आमद लगातार बनी हुई है और उनका हम लगातार वेलकम भी कर रहे हैं इस मुकाबले में, जहां पंजाब और हैदराबाद की टीमें एक दूसरे से दास जी हैं, समीर जी हैं, मोहम्मद नियाज हैं, एसडी स्टेटस हैं, दिलीप कुमार जी हैं और इस वक्त नवे ओवर की शुरुआत हो रही है। उनादकत गेंदबाजी करने के लिए तैयार बल्कि नीतीश रेड्डी यहां आ गए हैं। पहला बॉल फ्री, थैंक गॉड वी फ्री। जेसन विलकॉक्स विल बी हैंडलिंग हिज और गेंद को फील किया गया, रन बनाने का कोई मौका नहीं। 49 तीन विकेटों के नुकसान पर नवा ओवर, 71 गेंदों में 134 रन बनाना कोई कहते हैं राई का पहाड़ नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है, कोई जुए शेर लाने जैसा नहीं है, लेकिन ये रन बनाने होंगे तो एक पार्टनरशिप करनी होगी। ओवर की अगली गेंद, एक बार फिर से नीतीश ने गेंद को ऑफ स्टंप के बाहर रखा, एक रन के लिए खेल दिया बल्लेबाज सैम करन ने। कवर्स में जब तक गेंद को फील किया जाता, सिंगल लेने का मौका। पंजाब किंग्स के 50 रन पूरे होते हुए, पूरी 50 गेंदों में, 8.2 ओवर यानी 50 गेंदें, 50 रन, 3 विकेटें, बराबरी की लड़ाई चल रही है। जो इस मुकाबले में बल्लेबाजी प्रोसेस करती है टीम पंजाब, दोनों टीमों की हालांकि बल्लेबाजी जो बड़ी काफ़ी लंबी रही, ऐसे में पंजाब अभी भी वो कुशन नीचे रखती है जो आकर मुकाबले को पंजाब के लिए बेहतर कर सके। ओवर की तीसरी गेंद से पहले से व्यवस्थित किया है, थोड़ी सी हरकत नजर आ रही है फील्डिंग साइड में। ओवर की तीसरी गेंद के साथ रेड्डी चले, सामने गेंदबाज बल्लेबाज सैम करन, बल्कि सिकंदर रजा दाएं हाथ के बल्लेबाज, गेंद को खेल दिया, गेंद जाती हुई ऑन साइड में एक रन के लिए। पंजाब का स्कोर 51 तीन विकेटों के नुकसान पर, 51 गेंदें, 51 रन, 3 विकेटें। पंजाब ने अगर अपनी रनों की रफ्तार को खोया और विकेटें भी खोई तो एक बार फिर से हैदराबाद इस मुकाबले को लीड करेगा, एडवांटेज लेगा और मोमेंटम उनको हासिल हो जाएगा। लेकिन पंजाब के पास क्योंकि नीचे बैटिंग है, आशुतोष हिटर हैं, शशांक हिटर हैं, जितेश हिटर हैं और इनमें से कोई एक भी चल गया तो मैच पंजाब के लिए बन सकता है। रवि कुमार हमें कुरुक्षेत्र से सुन रहे हैं, कैलाश राजभर भी हैं सऊदी अरब से हमें सुन रहे हैं। फिलहाल ओवर की चौथी गेंद, उमदा गेंद, नीतीश कुमार रेड्डी ने सैम करन को जो कि बाएं हाथ के बल्लेबाज ने फंसाया इस मरतबा, ओवर द विकेट आए थे, ऑफ स्टंप के बाहर गेंद की धीमी रफ्तार, कवर्स में खेला, रन बनाने का कोई मौका नहीं। 132 रन, 68 गेंदे, मुकाबला उस जोन में जा रहा है एक बाल जहां पर रोमांच बढ़ जाएगा। जी हाँ बिल्कुल, और ये पार्टनरशिप जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर जैसा मैंने कहा कि ये पार्टनरशिप जो इस वक्त फिलहाल 31 रनों की नजर आ रही है, इसको अगर 70 के करीब या 80 हो जाए तो और भी बेहतर, तो यकीन मानिए कि ये मुकाबला जो है बहुत ही ज्यादा दिलचस्प हो जाएगा। इस ओवर की अगली गेंद के साथ तैयार गेंदबाज नीतीश कुमार रेड्डी, ये गेंद और इस बार करण ने इस गेंद पर जोरदार स्ट्रोक खेला, गेंद जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन के लिए, बल्कि 6 रन है, ये बाउंड्री के उस पार गिरी है, बेहतरीन अपर कट। पहली नजर में लगा कि गेंद सीधा एक टप्पे के बाद बाउंड्री के बाहर गई है, लेकिन अंपायर ने 6 रन का इशारा किया और इस चौक छक्के के साथ अब पंजाब 57 तीन विकेट के नुकसान पर। सैम करन इज बैटिंग अ बिट लाइक नीतीश कुमार रेड्डी, जिस तरीके से नीतीश कुमार रेड्डी ने बैटिंग की थी
हैदराबाद के लिए, उसी प्रकार की बैटिंग ये पंजाब के लिए कर रहे हैं। तो मुकाबले को थोड़ा धीरे धीरे, जैसा हमने उस दिन कहा था कि धीमी आंच में इस मुकाबले को पकाया जा रहा है। इस ओवर की अंतिम गेंद और इस बार इस गेंद को बल्लेबाज सैम करन ने गैप में निकाल दिया, एक रन दौड़कर पूरा करेंगे जब तक। पहले सही टीम तो बना ले, फिर फर्स्ट प्राइज के बारे में सोच। समझा कि समझाओ? नहीं नहीं, निकले। बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल यहाँ पे मुकाबले में बता दूं कि आज जो है दोस्तों, स्कोर आपको जैसे कि अभी देख पा रहे हो बनना बहुत जरूरी रहेगा अगर इस मुकाबले में जितना हाई स्कोरिंग टारगेट चेज भी यहाँ पे हुए हैं तो। देखना यही रहेगा दोस्तों कि आज के मुकाबले में क्या होता है। बाकी जल्दी से लाइक बटन और सब्सक्राइब बटन दबा लीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे ऑल करना बिल्कुल ना भूलें। और देख सकते हैं नितेश भाई के साथ यहाँ पे अब्दुल भाई भी आ चुके हैं। अब्दुल भाई बहुत बहुत शुक्रिया चैनल में आने के लिए, पंजाब किंग को सपोर्ट कर रहा है हमारा भाई यहाँ पे। बिल्कुल चैनल में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रीति यहाँ पे आपका भी स्वागत है चैनल में आने के लिए, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सिमरन भाई बिल्कुल बिल्कुल आपका वेलकम बैक भाई, कल भी मुकाबले में हमारे साथ आए थे, आज भी आ चुके हैं। सिमरन भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी बढ़ते हैं यहाँ पे नए ओवर के साथ दोस्तों, एक बार फिर से शुरुआत करने के लिए हमारे देख सकते हैं कि यहाँ पे बॉलर की अटैक को चेंज किया गया, राउंड द विकेट यहाँ पे बॉल करवाने के लिए तैयार हुए हैं दोस्तों। इस बार बल्लेबाज ही यहाँ पे देख सकते हो कि दोनों ही यहाँ पे पार्टनरशिप बनाने की तलाश पे दोस्तों, अभी एक अच्छी बल्लेबाजी बनाते हुए। क्या लगता है मुकाबले में क्या होगा दोस्तों, आप जल्दी से अपने कमेंट सेक्शन में बताएं और साथ में वोट करें दोस्तों अपनी फेवरेट टीम को और बताएं कि क्या लगता है आज क्या यहाँ पे पंजाब किंग जीती है कि सनराइजर हैदराबाद। जल्दी से वोट कर अपनी टीम को फटाफट से जुड़ जाइए। ओवर की है अगली गेंद के साथ दोस्तों, बिल्कुल एक बार फिर से तैयार। देख सकते हो यहाँ पे कि स्विंग की सही यहाँ पे इस्तेमाल, देख सकते हो कि बहुत ही बढ़िया आउट स्विंग यहाँ पे किया जा रहा है दोस्तों। ज्यादा से ज्यादा राउंड द विकेट बॉल करवा के आउट स्विंग करना मतलब एज लेने की तैयारी की जा रही है। और स्लिप भी यहाँ पे देख सकते हो, दो दो स्लिप सभी लगाए गए हैं। गली में एक फिल्टर लगाया गया दोस्तों, थर्ड मैन की तरफ भी एक फिल्टर है देख सकते हो, कवर पॉइंट पे यहाँ पे और मिड ऑन में बिल्कुल देख सकते हो कि दो फिल्टर और तैनात किए हुए। बिल्कुल लॉन्ग ऑफ में देख सकते हो कि बिल्कुल बिल्कुल एंड में बाउंड्री के पास एक और फील्डर को तैनात। अच्छी फील्डिंग का यहाँ पे प्रदर्शन दोस्तों नजर आता हुआ अभी तक देख सकते हैं यहाँ पे। कल कप्तान बोले तो एक अच्छी स्ट्रेटेजी के साथ दोस्तों आज यहाँ पे अपनी फील्डिंग को सेट करते हुए। ओवर की दूसरी गेंद के साथ दोस्तों, बिल्कुल यहाँ पे बल्लेबाज हो चुके हैं तैयार। देख सकते हैं यहाँ पे कि बल्लेबाजी में एक बड़ी यहाँ पे कामयाबी का सही इस्तेमाल दोस्तों यही होता है दोस्तों। इसका मतलब फ्री हिट, इसका मतलब सिक्स, और इसका मतलब बस एक रुपए। तीसरी गेंद नटराजन की, सामने होंगे सिकंदर राजा। ऑफस्टंप की लाइन, हल्के हाथ से इस गेंद को खेला, गेंद पॉइंट की तरफ गई, फील्डर ने कोशिश की रन आउट करने की पर चूके और एक ही रन मिलता हुआ बल्लेबाज सिकंदर राजा को। वापस से स्ट्राइक पे शशांक सिंह, 9.3 ओवर हुए, पंजाब 60 रन 4 विकेट के नुकसान पर। अगली गेंद और शशांक सिंह ने एक बार फिर से बहुत ही शानदार शॉट खेलते हुए चौका लगा दिया है। पिछले मैच के हीरो थे, गेंद को खेल दिया शशांक सिंह का। गेंद अब करवाई जाए 4 रन के लिए, शॉट ऑफ लेंथ डिलीवरी थी, रैंप शॉट खेला और गेंद बाउंड्री लाइन के उस पार 4 रन के लिए।
शशांक ने दूसरी बॉल से ही अपना काम चालू कर दिया है। 5 पर पहुंचे शशांक सिंह, पंजाब 64 4 विकेट के नुकसान पर। शॉर्ट पिच गेंद ट्राई की थी, बड़ी तेजी के साथ अपने कमर को पीछे की तरफ झुकाते हुए, बॉडी को पीछे की तरफ झुकाते हुए अपरकट, बल्ले का फेस दिखाते हुए गेंद को विकेट कीपर के सर के ऊपर से निकाल दिया 4 रन के लिए। अगली गेंद नटराजन की और इस बार अच्छी वापसी, गेंद को थोड़ा सा शॉर्ट ऑफ गुड लेंथ कराया, लेग और मिडिल स्टंप की लाइन पर। इस गेंद को ऑन साइड में खेला, शॉर्ट मिड विकेट के फील्डर ने लपक कर गेंद को उठाया, रन बनाने का कोई मौका नहीं। 64 रन 4 विकेट के नुकसान पर पंजाब 9.5 ओवर के बाद। शशांक 5 पर हैं, सिकंदर रजा 11 रन बनाकर बैटिंग कर रहे हैं आखिरी बॉल के साथ। नटराजन एक सफल ओवर चल रहा है उनका, अंतिम गेंद, और इस बार अंतिम गेंद को शशांक ने खेल दिया, 1 रन दौड़ करके पूरा कर लेंगे। और इस 1 रन के साथ शशांक पहुंचे अब 6 पर, क्या दूसरे के लिए पलटेंगे वहां पर, मिसफील्ड, और परिणाम स्वरूप दूसरा रन भी मिलता हुआ। खराब फील्डिंग वहां पर, कैजुअल नजर आए अभिषेक शर्मा, ही इज द वन ऑफ द फाइनेस्ट फील्डर इन हैदराबाद, बट दिस टाइम ही वाज अ बिट कैजुअल एंड दैट कॉस्ट देम फॉर 2 रन्स। सो एंड ऑफ ओवर नंबर 10, पंजाब 66 for 4। आप तमाम साथियों का बहुत बहुत स्वागत है, आप लोग वीडियो को लाइक करें दोस्तों, और जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। 11वें ओवर की शुरुआत अब होने को है। रजा, 2 मिनट में क्या मिलता है? 2 मिनट में किस्त पे इंस्टेंट पर्सनल लोन मिलता है। किस्त आप बनाया इंपैक्ट प्लेयर। किस्त पे इंस्टेंट पर्सनल लोन, डिजिटल केवाईसी एंड फ्लेक्सिबल टेन्योर। वेरी मच प्रेडिक्टेबल लेंथ और गेंद मिड विकेट के इलाके में 6 रनों के लिए उड़ती हुई रजा के बल्ले से। जी हाँ बिल्कुल, बता तेरी रजा क्या है। सिकंदर रजा फ्रॉम सियालकोट पाकिस्तान, मूव टू जिम्बाब्वे, बिकम ए नेशनल एंड नाउ प्लेइंग आईपीएल। 75 मीटर का छक्का लगाया ओवर की तीसरी गेंद के साथ राउंड द विकेट, और इस बार ऑन साइड में खेला, कोई रन नहीं मिलेगा। गिर पड़े, हालांकि गिर पड़े किसी का नाम भी था ना, फिल्म में नाम था किसी का, पीके गिर पड़े नाम ही ऐसा था, पीके गिर पड़े। 72 विकेटों के नुकसान, 11वां ओवर चल रहा है, ओवर की तीसरी गेंद के साथ गेंदबाज उनादकत, बढ़िया वापसी एक बार फिर से। उनादकत ने एक और गेंद ऐसी की जिस पर सिकंदर रजा का बल्ला चल नहीं पाया, राउंड द विकेट, धीमी गेंद, ऑफ स्टंप की लाइन और बैकफुट पर जाकर विकेटों में आते हुए इस गेंद को रोकने की कोशिश सिकंदर रजा करते रहे। 72 for 4, 11वां ओवर, बराबरी की लड़ाई चल रही है, बिल्कुल टीमें बराबरी पर हैं। हालांकि 4 विकेटें पंजाब की जल्दी गिरी हैं, और ऐसे में क्या पंजाब पिछड़ रही है। 57 गेंदों में 111 रन, ओवर की चौथी गेंद के साथ सिकंदर के लिए। सिकंदर इस बार गेंद कौन साइड में खेल दिया, 1 रन तेजी से भागा और शशांक ने दूसरे के लिए मना कर दिया। ऐसे में स्कोर हुआ 73, 4 विकेटों के नुकसान पर 10.4 ओवर्स के बाद। शशांक सिंह 7 रन बनाकर बल्लेबाजी करते हुए, उनादकत ओवर की 5वीं गेंद के साथ, गेंदबाज तैयार। 56 गेंदे 110 रन, थर्ड मैन बाउंड्री पर, स्वीपर कवर बाउंड्री पर, फाइन लेग बाउंड्री पर, मिड विकेट बाउंड्री पर, लॉन्ग ऑन बाउंड्री पर, ये 5 खिलाड़ी बाउंड्री पर हैं। कवर्स का पूरा इलाका, कवर एक्स्ट्रा कवर खाली छोड़ा गया है शशांक के लिए। ये गेंद ओवर की 5वीं गेंद, बढ़िया गेंद, राउंड द विकेट, और इस मर्तबा इस गेंद को कवर्स में खेलना चाहा, एक कदम आगे निकलकर सामने रेड्डी ने गेंद को फील्ड किया, रन बनाने का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी 73, 4 विकेटों के नुकसान। शशांक सिंह जिन्होंने 17वें मुकाबले में गुजरात के खिलाफ 29 गेंदों में 61 रन बनाकर हर तरफ अपना नाम चर्चा में ला दिया था, क्या मैच विनिंग इनिंग खेली थी शशांक सिंह, फ्रॉम नोवेयर 61 रन मार दिया। अगली गेंद हवा में उड़ाया लेकिन फील्डर से दूर, 1 रन लेने का मौका, धीमी रफ्तार की गेंद, फाइन लेग के इलाके में कोई नहीं था जब तक लॉन्ग लेग से आते दौड़कर फील्डर 1 रन भागकर पूरे किए। 11 ओवर्स के बाद स्कोर 74, 4 विकेटों के नुकसान पर।
सिंह 8 पर, रजा 18 पर, सिकंदर रजा 69 ने 2 ओवर में 70 रन दिए और अब जीतने के लिए 54 गेंदों में 109 रनों की जरूरत है, यानी अटैक करना पड़ेगा। लेकिन जिस तरह से रेड्डी और समद ने 3 ओवर में 50 जोड़ दिए थे, इस पिच पर 3 ओवर की वो बल्लेबाजी अगर एक बार फिर से आ जाए तो मुकाबले में जो ये फासला है, ये दूरियां, ये पड़ जाएंगी। हमारे साथ अजमल सिद्दीकी हैं, सिद्दीका हैं, शफीक रजा हैं, बिल्कुल जी अच्छे प्लेयर हैं रजा, मार्मिक पराशर जी हैं, अर्जुन सिंह भी हैं और कासिम सैयद भी हैं, हिमांशु दहाल जी हैं। गेंदबाजी करने के लिए इस वक्त आ गए शहबाज अहमद, लेफ्ट आर्म स्पिनर, हरियाणा मेवात से आते हैं शहबाज अहमद। और इस स्टेज पर उन्होंने अपना नाम तो बनाया है कि उनके नाम को लेकर बिडिंग होने लगी। जी हाँ बिल्कुल, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर का हिस्सा रहे हैं। पहली बॉल सिंगल के लिए खेला इस गेंद को ऑन साइड में शशांक सिंह ने, लॉन्ग ऑन पर गेंद को फील्ड किया जा रहा है और इस सिंगल के साथ स्कोर बढ़ता हुआ शशांक का 9 और पंजाब 75 4 विकेट के नुकसान पर। सिकंदर रजा अब सामना करेंगे शहबाज अहमद का, लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाज हैं। अमूमन ये अंपायर और स्टंप के बीच में मुथैया मुरलीधरन की तरह आते हैं गेंदबाजी करने के लिए। और इस बीच एक बार फिर से ये गेंद, और इस बार रजा ने इस गेंद को प्लेस किया, एक रन से ज्यादा इस गेंद पर भी नहीं मिल पाएगा जब तक कि इस गेंद को फील्ड करके थ्रो किया जाएगा वाइडिश लॉन्ग ऑन के क्षेत्र से और इसे एक रन के साथ सिकंदर रजा पहुंचे 19 पर, पंजाब 76 4 विकेटों के नुकसान पर। शहबाज अहमद इस ओवर की तीसरी गेंद, शशांक सिंह है सामने ये गेंद और इस बार शशांक के लिए भी बड़ी बेहतरीन लाइन पर यह गेंदबाजी डाली शहबाज ने और इस गेंद को निकाला बल्लेबाज ने ऑन साइड में ऑफ द पैड स्क्वायर लेग क्षेत्र में, दौड़कर एक रन पूरा किया गया और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ शशांक का 10 और पंजाब 77 4 विकेटों के नुकसान पर। शहबाज अहमद 3 गेंदों पर 3 रन, बढ़िया यहां पर कंटेन करने की कोशिश करते हुए अगली बॉल और इस बार रजा ने कहा बस बहुत हुआ सम्मान, उछाल कर खेला इस गेंद को और गेंद बाउंड्री के बाहर 6 रन। इस शॉट को खेल करके तो रजा को भी आ गया मजा, घुटना टेक करके मिड विकेट के ऊपर से स्लॉग किया लंबा और ऊंचा छक्का स्टैंड्स में जाता हुआ। सिकंदर खुद से पूछ रहे हैं बता तेरी रजा क्या है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, लाइन ऑफ द डे भाई, सिकंदर खुद अपने से पूछ रहे हैं बता तेरी रजा क्या। और सिकंदर जिसने आधी से ज्यादा दुनिया जीत ली थी भारत में आकर वापस चला गया। जी हाँ, इस ओवर की पांचवी गेंद के साथ शहबाज अहमद तैयार हैं, सामने है सिकंदर रजा, इसी तरह की विस्फोटक बल्लेबाजी अब लगातार करनी होगी लेकिन सूझबूझ के साथ। इस ओवर की अगली गेंद और इस बार अच्छी वापसी शहबाज अहमद की, इस गेंद को बल्लेबाज सिकंदर रजा ने कट करना चाहा लेकिन अंडर कट कर बैठे, गेंद बल्ले के अंदरूनी सिरे पर टकरा करके वहीं पर ज्यादा दूर गई नहीं, लुढ़की, विकेट कीपर ने जाकर गेंद को उठाया, रन बनाने का कोई मौका नहीं। आखिरी बॉल के साथ तैयार गेंदबाज शहबाज अहमद, सामने है सिकंदर रजा 25 की रन संख्या पर, अंतिम गेंद और इस बार इस गेंद को कलाइयों का इस्तेमाल करते हुए खेला सिकंदर रजा ने, दौड़ करके एक रन पूरा कर लिया जब तक इस गेंद को फील्ड किया गया कवर्स की दिशा में और इसके साथ ही ओवर समाप्त होता हुआ बल्लेबाज गेंदबाज शहबाज अहमद का। एक ओवर में उन्होंने 10 रन खर्च किए, यानी कि पहला ओवर 10 रनों का रहा शहबाज अहमद का। 12 ओवर के बाद पंजाब 84 4 विकेट के नुकसान पर, सिकंदर रजा 17 गेंदों पर 16 रन बनाकर खेल रहे हैं और शशांक सिंह ने 8 गेंदों पर 10 रन बनाए हैं। सलमान अहमद हमारे साथ हैं, थाई ब्लॉगर भी हैं, इरशाद अली भी हमारे साथ, आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। शफीन दोडिया जी हैं, महेंद्र सिंह जी हमारे साथ हैं, विजय पवार जी हमारे साथ, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मृणमय दास महापात्रा हैं, दीप्ति राठौड़ जी हैं, जिशान अली भी हमारे साथ, कह रहे पंजाब जीतेगा। ये वीडियो रुक रुक के चल सकता है पर मैं एंजल वन सुपर ऐप स्मूथली चलता है। मल्टीपल स्क्रीन ना, वन क्लिक, यस। एंजल वन सुपर ऐप से इन्वेस्टिंग है फास्ट, सिक्योर एंड रिलायबल। तो आप कब डाउनलोड कर रहे हो? इन्वेस्टमेंट्स इन सिक्योरिटीज मार्केट आर सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क, प्लीज रीड ऑल द रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स केयरफुली बिफोर इन्वेस्टिंग। जो लोग ग्रो करते हैं दूसरों की नजरों में बड़े हो जाते हैं। अरे बहुत शानदार है, अपने पैरों पे खड़े हो जाते हैं। बढ़िया नाम है। हाँ, थैंक यू, वेलकम। क्योंकि जो ग्रो करते हैं वो लाइफ में
ग्रो करते हैं। डाउनलोड ग्रो, SIP करो, इन्वेस्ट करो, लाइफ में ग्रो करो। प्रतिभूति बाजार में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। शशांक सिंह के लिए ऑफ स्टंप के बाहर थी, कट किया थर्ड मैन के इलाके में और एक रन भाग कर पूरा कर। और यहां पर पैट कमिंस की सोच जो है आसिम, वो ये है कि शशांक सिंह के सामने वो अपने अनुभव को लाना चाहते हैं, चैलेंज किया है दरअसल अपने आप को लाकर के पैट्रिक कमिंस ने शशांक सिंह को स्पेशली। लेकिन शशांक सिंह वो बल्लेबाज हैं जिन्होंने बहुत ज्यादा लाइमलाइट हासिल नहीं की है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट नहीं खेली है, लेकिन वो फास्ट एंड फ्यूरियस गेंदबाजों को भी बढ़िया खेलते हैं। तो ऐसे में क्या पैट कमिंस की जो कोशिश है या जो इरादा है उस पर वो पानी फेर पाएंगे। अगली गेंद को खेला बैक टू द बॉलर, कोई रन नहीं, 86 चार विकेट पर पंजाब। जी हाँ, बहुत ये वैलिड पॉइंट है। और एक बात तमाम सुनने वाले जान लें कि शशांक सिंह कोई 22 साल के खिलाड़ी नहीं है, वो 30-31 साल के खिलाड़ी हैं, 32 साल के, और उन्होंने बड़े फेजेस देखे हुए हैं, वो तजर्बेकार खिलाड़ी हैं। ऐसे में ये एक बड़ा अच्छा कॉन्टेस्ट होगा। फिलहाल अगली गेंद पैट कमिंस की, सिकंदर रजा को एक बार फिर से परेशान सा कर दिया गेंदबाज ने, ऑफ स्टंप की लाइन कसी हुई गेंदबाजी, बैक टू द बॉलर खेला, कोई रन नहीं। 86 पर चार, हर गुजरती खाली गेंद पंजाब के सरमाथे रिक्वायर्ड रेट को और बढ़ा देती है, पेचीदगी बढ़ा देती है, लकीरें बढ़ा देती है, माथे पर शिकन ला देती है। और भले ही शशांक हो, आशुतोष हो, जितेश हो, लेकिन वो भी सुपर ह्यूमन कैपेबिलिटी के मालिक नहीं है। रिक्वायर्ड रेट अगर 18-20 का चला जाएगा और ऐसे में गेंदबाजी भी ठीक ठाक टीम के सामने मौजूद है, मुश्किल होगा। आखिरी गेंद ऑफ स्टंप के बाहर कट किया, लेकिन सिर्फ एक रन, डीप पॉइंट पर गेंद को फील्ड किया त्रिपाठी ने, एक रन मिलता हुआ। 86 से बढ़कर 87, चार विकेट के नुकसान पर आखिरी गेंद दरअसल अभी आने को है। कमिंस का यह तीसरा ओवर है, 7 रन देकर 1 विकेट, शानदार गेंदबाजी की है पैट कमिंस ने। कप्तानी और उसके साथ साथ गेंदबाजी, दोनों जिम्मेदारियां बढ़िया निभाई हैं पैट कमिंस ने। शशांक स्ट्राइक पर, ये 13वें ओवर की आखिरी गेंद, पैट कमिंस चलेंगे गेंदबाजी करने के लिए। 43 गेंदों में 96 चाहिए, इस गेंद को खेल दिया शशांक ने, लिफ्ट किया, गेंद जाते हुए कवर्स की दिशा में 4 रनों के लिए, डाइव लगाई फील्डर ने लेकिन रोक न सके, गेंद बाउंड्री के बाहर, 4 रन। आखिरी गेंद पर आखिर शशांक ने चौका जड़ ही दिया, ओवर 7 रनों का बन गया। और पैट्रिक कमिंस के खिलाफ इस ओवर में शशांक सिंह ने मात्र 2 गेंदें फेस की और 2 गेंदें खेल करके उन्होंने जोड़े हैं कितने रन, 5 रन। तो पैट कमिंस को चैलेंज, पैट कमिंस ने चैलेंज किया शशांक को और उस चैलेंज को शशांक सिंह ने सहर्ष स्वीकार किया है। 13 ओवर के बाद स्कोर 91, 4 विकेट के नुकसान पर पंजाब किंग्स का स्कोर। इकबाल ने मतलब ऐसा वर्णन किया है कि पैट कमिंस का जो बचा हुआ एक ओवर है वो शशांक सिंह वर्सेस पैट कमिंस होना चाहिए, कि इस मुकाबले का नतीजा उस एक ओवर के आईने में हम देख पाएंगे कि क्या शशांक एक बार फिर पैट कमिंस को ओवर पावर कर पाएंगे, क्योंकि फासला 50 का हो चुका, 42 गेंदों में 92 रन चाहिए। और ऐसे में क्या इस शशांक सिंह की बल्लेबाजी के बदौलत या फिर आने वाले आशुतोष की बदौलत, बल्लेबाजी के दम पर पंजाब इस मुकाबले में जिंदा रह पाएगी, 42 में 92 रन बना पाएगी। शशांक 15 रन बनाकर 10 गेंदों में अपने लिए और अपने नाम के साथ साथ पंजाब के लिए भी नए एवेन्यूज खोल रहे हैं। ये खिलाड़ी अपना एक नाम बना रहा है, जिस तरह से उन्होंने पिछले इनिंग खेली, बड़ा टैलेंट उभर कर आ रहा है IPL में। अंकुरेश रघुवंशी को भी हमने देखा, क्या पारी खेली थी 200 की स्ट्राइक रेट से। खिलाड़ी 555 जी हैं, सूरज गुर्जर जी, मार्मिक पराशर जी, प्रवीण जी, प्रवेश जी, अर्जुन सिंह जी, लीला प्रजापति जी कहते हैं हैदराबाद विल विन। श्योरली हैदराबाद इस वक्त अभी भी कमांड रखता है इस मुकाबले में, क्योंकि रिक्वायर्ड रेट जो है वो 13 के ऊपर है, लेकिन क्योंकि पंजाब की कैपेबिलिटी एज ए बैटिंग टीम लास्ट ओवर्स में बहुत अच्छी रही है पिछले मुकाबले में, और अगर वैसा खेल गए तो हैदराबाद आसानी से ये मैच हार जाएगा। हैदराबाद के लिए कुछ बचेगा नहीं, लेकिन हैदराबाद के पास क्योंकि पैट कमिंस हैं, वो एक चैंपियन कप्तान हैं, वो शुभमन गिल नहीं है, इनके पास बहुत तजर्बा है,
ये चैंपियन कप्तान है, ये T20 चैंपियन है, वनडे चैंपियन है, टेस्ट चैंपियन है, एशेज चैंपियन है, सारी चैंपियनशिप इस खिलाड़ी ने जीती हुई है। तो ऐसे में ये आसानी से तो जीतने देंगे नहीं, लेकिन क्या शशांक और आशुतोष या फिर जितेश या फिर रजा, रजा भी अच्छा खेल रहे हैं, क्या आज पंजाब के लिए हैदराबाद के खिलाफ अपनी बल्लेबाजी से इस मुकाबले को सील कर पाएंगे? 42 में 92 रनों की जरूरत है। हमारे साथ सुनील राजपूत जी हैं, कह रहे हैं कि आसमान में सितारे तो बहुत हैं मगर चांद सिर्फ एक है, दुनिया में कॉमेंटेटर्स तो बहुत हैं मगर इकबाल और आसिफ सिर्फ एक ही है। अय है सुनील राजपूत जी, क्या बात है, बहुत शुक्रिया आपके इस कॉमेंट के लिए, बड़ा हौसला आप दे देते हैं अपने कॉमेंट से। फिलहाल इस मुकाबले में दोस्तों आपने बड़ी संख्या में जो है सुनना शुरू किया और लगे हुए हैं, बने हुए हैं हमारे साथ। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है। 14वीं ओवर की शुरुआत होने को है और गेंदबाजी के लिए जयदेव उनादकर, रजा 28 रन बनाकर विध्वंसक बल्लेबाज रजा भी हैं, अगर चल गए पिछले सीजन अपने दम पर एक मुकाबला पंजाब को जिताया था रजा, और एक बार फिर से उस भूमिका में नजर आ रहे हैं। पहली गेंद पर आउट, रजा पहली गेंद को स्कूप करना चाहते थे, टाइमिंग अच्छी नहीं और दो कदम पीछे दौड़ते हुए क्लासन ने कैच लिया, बढ़िया कैच, और रजा सिकंदर रजा आउट होकर 28 रन बनाकर वापस। रजा की मुराद यही तक थी, 28 रनों तक थी। उसी अंदाज रजा की मुराद 91-5 विकेट के नुकसान पर रुदड़ा। कैसी भारी आवाज है यार रजा मुराद, मुझे लगता है वैसी आवाज है नहीं, किसी की नहीं है, किसी की नहीं। एक तो अमरीश पुरी जी की आवाज यूनिक थी और एक रजा मुराद रुदड़ा। बिल्कुल जी, ये बड़ी नुमाया, बड़ी अलग तरह की आवाज है, अमरीश पुरी साहब की आवाज, ओम पुरी साहब की आवाज, बिल्कुल अलग टेक्सचर की आवाजें नजर आती हैं, बहरहाल सुनने में आती हैं, बहरहाल दिखती नहीं है। जितेश शर्मा आ गए हैं, जितेश आ गए हैं बल्लेबाजी करने के लिए, अपने नाम से पहले दो वर्ड, बहुत ही आक्रामक बल्लेबाज है, और दो बल्लेबाज हैं आशुतोष पीछे हैं, ये तीनों बिल्कुल रहना कि बेखौफ बल्लेबाजी करने वाले हैं। सामने उनादकत हैं, जाल बुनने के लिए तैयार हैं, लोमड़ी की चाल चलने के लिए तैयार हैं, जयदेव उनादकत, सीजन कैंपेन, बड़ा तजर्बा है, बड़ी फ्रेंचाइजी से खेलते रहे। ओवर की दूसरी गेंद के साथ सामने जितेश, जितेश ने इस गेंद को खेल दिया, सिंगल ले लिया पहली गेंद पर, ऑफ मिडिल स्टंप की लाइन में आते हुए गेंद को ऑन साइड में खेला। पंजाब का स्कोर 91-5 विकेटों के नुकसान पर, 13.92 विकेटों के नुकसान पर, 40 गेंदें बची हुई हैं और रनों की जरूरत है 90, 50 का फासला बरकरार है। आपको बता दें कि ये गेंदबाजी का जो ओवर चल रहा है ये 14वां ओवर चल रहा है और 6 ओवर्स आने हैं, भुवनेश्वर और पैट कमिंस के पास एक एक ओवर बचे हुए। अगला बॉल, इस गेंद को कट किया, एक रन भाग कर पूरा कर लिया बल्लेबाजों ने, एक एक रन जोड़ते हुए खिलाड़ी पहली तीन गेंदों पर 2 रन 1 विकेट। तो आने वाले ओवर्स में भुवनेश्वर के पास 1, पैट कमिंस के पास 1, नटराजन के पास 2, रेड्डी के पास 2, उनादकत के पास 1 और शहबाज के पास 3 ओवर्स बचे हुए हैं। और ऐसे में 2 ओवर्स भुवी और पैट कमिंस करेंगे, 1 ओवर उनादकत करेंगे। फिलहाल अगली गेंद के साथ तैयार होते हुए जयदेव उनादकत, इस गेंद को प्लेस कर दिया जितेश शर्मा ने गैप में, ऑफ स्टंप के बाहर से गेंद को लिफ्ट किया था, मिड विकेट के इलाके में 2 रन लेने का मौका। पंजाब का स्कोर 95-5 विकेटों के नुकसान पर, 88 रन 38 गेंदें, 50 का फासला लगातार बरकरार है, ये दूरी घटती नहीं है और ये दूरी बराबर बनी हुई है, ये बेहतरीन ओवर है, 4 गेंदों में 4। Sometimes you just have to take the chance and feel the thrill. में गई और ऐसे में 2 रन लेने का मौका, 2-2 रन आते हुए 6 रन 5 गेंदों में 1 विकेट, बढ़िया ओवर, 14वां ओवर आता हुआ, 37 गेंदें 86 रन, आखिरी गेंद 14वें ओवर की,
लेकर गेंदबाज तैयार हो उनादकर स्ट्राइक पर जितेश शर्मा 5 रन बना पंजाब 97 पर 5 13.5 ओवर्स के बाद अंतिम गेंद क्या अटैक करेंगे जितेश क्या ये बाउंड्री जाएगी क्या ये आखिरी गेंद और ये आखिरी गेंद ब्लॉप डॉट डिलीवरी बेहतरीन गेंदबाजी क्या चाल चली उनादकत ने राउंड द विकेट आए जितेश शर्मा के लिए और इस मरतबा तेज गेंद कर दी ऑफ स्टंप के बाहर जिसे कट करने के लिए गए और बीट हो गए बल्लेबाज 14 ओवर्स के बाद पंजाब का स्कोर 97 5 विकेटों के नुकसान पर इन परिस्थितियों में एक बेहतरीन ओवर कर दिया जयदेव उनादकट ने बिल्कुल सही बात है सिर्फ 6 रन दिए हैं जयदेव उनादकट ने इस ओवर में हमारे साथ काफ़ी संख्या में हमारे साथी जुड़े हुए हैं तानिया बेगम हैं दीप्ति राठौड़ माहम क्वीन मुकेश परमार हमारे साथ हैं महावीर सिंह चरण जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं रोहन अट्टी जी हमारे साथ हैं और थाई ब्लॉगर उस्मान अहमद भी हैं देवेंद्र शर्मा भी हैं नीलम जी भी हमारे साथ हैं बहुत बहुत स्वागत है नीलम जी राजपूत आदर्श भी हैं मुनीर अहमद भी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं बहुत बहुत खैर मकदम आपका भी आप तमाम साथी वीडियो को लाइक कर दें और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें टी नटराजन बाएं हाथ से ओवर द विकेट पहली गेंद और इस गेंद को शशांक ने निकाल दिया 1 रन के लिए जब तक कि इस गेंद को फील्ड किया जाएगा थर्ड मैन बाउंड्री लाइन पर ड्राइव करना चाहते थे लेकिन गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेकर लेते हुए जमीनी रास्ते से गेंद गई है विकेट कीपर के बगल से थर्ड मैन पर 1 रन ने दौड़कर पूरा किया था शशांक ने शशांक इस सिंगल के साथ पहुंचे 17 पर और पंजाब 98/5 98.5 विकेटों के नुकसान पर 14.5 ओवर के बाद बल्कि 14.1 ओवर के बाद अगली गेंद और इस बार जितेश ने इस गेंद को प्लेस किया 1 रन से ज्यादा नहीं बढ़िया गति में परिवर्तन उंगलियां फेरी थी इस बार कट किया कदमों का इस्तेमाल करते हुए लेकिन पॉइंट बाउंड्री पर नीतीश रेड्डी जो कि दूर से ही पहचाने जाते हैं लंबी लंबी जुल्फे हैं 90s के जो अदाकार होते थे हीरोज होते थे जो पीछे की तरफ जो हिप्पी रहती थी वो इस वक्त नीतीश रेड्डी की दूर से ही पहचानी जा सकती है जी हाँ जो कि कॉलेज में हीरोइन से प्यार का इजहार करते थे एक बार विलन से पिट जाते थे और पिटने के बाद बहुत हार्ड रॉक बन करके आते थे नहीं जिम विम पसीना बह रहा है बाजुओं पर और बड़े कसे बनकर आते थे बहरा लगली गेंद उड़ाकर मारा कवर्स के ऊपर से बढ़िया फील्डिंग एक बार फिर से 90 के दशक के हीरो नीतीश रेड्डी ने गेंद को फील्ड किया 1 रन मिलता हुआ और इसी के साथ पंजाब के 100 रन पूरे 5 विकेटों के नुकसान पर 14.3 ओवर्स के बाद टी नटराजन अपना तीसरा ओवर डाल रहे हैं 18 रन दिए हैं उन्होंने और एक सफलता उन्होंने हासिल की है बढ़िया वेरिएशन दिखा रहे हैं तमाम गेंदबाज सनराइजर्स हैदराबाद के इस ओवर की अगली बॉल और इस बार इस गेंद को जितेश शर्मा ने फाइनली गैप में निकाल दिया और गेंद तेजी रफ के साथ निकलते हुए बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन के लिए एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से उछाल कर खेला और क्या ये गेंद बाउंड्री के पार गिरी है देखना होगा इस वक्त अंपायर्स ऑन फील्ड अंपायर बात कर रहे हैं तीसरे अंपायर से मेरी नजर में ये छक्का होना चाहिए जिस एंगल से